କଣ ନୂଆ ଇନିସିଏଟିଭ ହେଇଛି ସେଟା ବି ତମର କଣ ନା ପରୀକ୍ଷାରେ ଆସିବ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ବଜେଟ୍ କୁ ନେଇକି ତମର କଣ କଣ ମେନସନ ଅଛି? ଏଇ ଯୋଉ ଅଛି ଆମର ଦ ଭିଜନ ଫର ନ୍ୟୁ ଓଡ଼ିଶା ଆଣ୍ଡ ଏମ୍ପାୱାର୍ଡ ଓଡ଼ିଶା, ଏଇଥିରେ ଆମର ଡିସ୍କସ୍ ଦ ନ୍ୟୁ ଇନିସିଏଟିଭ ଟେକେନ୍ ବାଇ ଦ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଟୁ ରିଅଲାଇଜ୍ ଦ ଆଇଡିଆ ଅଫ୍ ନ୍ୟୁ ଓଡ଼ିଶା। ତ ନ୍ୟୁ ଓଡ଼ିଶା ଯୋଉ ଆମେ କହୁଛେ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କଣ କଣ ନୂଆ ଇନିସିଏଟିଭ ନେଇଛି ଫର ନ୍ୟୁ ଓଡ଼ିଶା? ତ ନୂଆ ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ ଆମର ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କଣ କଣ ଇନିସିଏଟିଭ ନେଇଛି, ତ ତା ଉପରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମର ଓଡ଼ିଶା ରିଲେଟେଡ୍ ଇକୋନୋମିର, ତମର ଯେହେତୁ ଇକୋନୋମିରେ ଓଡ଼ିଶା ରିଲେଟେଡ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି। ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ରହିଲା ଯେ ହ୍ୱାଟ ଆର ଦ ମେଜର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ ଇନ୍ ରୋଡ୍ ରେଲୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟ ସେକ୍ଟର ଇନ୍ ଓଡ଼ିଶା ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟେପ୍ସ ଟେକନ୍ ବାଇ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଶା ଟୁ ଆଡ୍ରେସ୍ ଦିସ୍। ତ କଣ କଣ ଆମର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ ଅଛି? ଓକେ, ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ ରହିଲା। ଆଣ୍ଡ ନେକ୍ସଟ ହଉଛି ଆମର ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଉ ଆଲାଇଡ୍ ସେକ୍ଟରରେ, ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଉ ଆଲାଇଡ୍ ସେକ୍ଟରରେ ହ୍ୱାଟ ଆର ଦ ମେଜର ଆମେ କହୁଛେ ଯେ ଓଡ଼ିଶା ବଜେଟରେ ଯଦି ଦେଖିବ, ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଣ୍ଡ ଆଲାଇଡ୍ ସେକ୍ଟର ଇଜ୍ ଦ ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ସେକ୍ଟର ଇନ୍ ଷ୍ଟେଟ। ଡିସ୍କସ୍ ଦ ନ୍ୟୁ ଇନିସିଏଟିଭ ଟେକେନ୍ ବାଇ ଦ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଦିସ୍ ବଜେଟ ଦିସ୍ ଇୟର ଫର ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଉ ଆଲାଇଡ୍ ସେକ୍ଟର। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତମର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ତ ଏଇଗୁଡ଼ାକ ଆମେ ଆଣ୍ଡ ସିମିଲାରଲି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ, ଓଡ଼ିଶାର ଯୋଉ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ ଉପରେ ମେଜର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ କଣ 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 ଇନିସିଏଟିଭ ନିଆହେଇଛି, ଆଉ ସବୁତକ ତମର ମେନସନ ଅଛି, ମାନେ ସିଲାବସର ସବୁ ଗୁଡାକ ପଡ଼ିବ। ତ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଦେଖିବା ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଉ ଆଲାଇଡ୍ ସେକ୍ଟର ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶାର ବଜେଟରେ ଆଉ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆମର କଣ କଣ ନୂଆ ଇନିସିଏଟିଭ ନିଆଯାଇଛି ରିଲେଟେଡ୍ ଟୁ ଏଗ୍ରିକଲଚର। ସୋ କଣ କଣ ପଏଣ୍ଟ ତମେ ଜାଣିଛ ଏଗ୍ରିକଲଚର ପାଇଁ କଣ କଣ ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ ଇନିସିଏଟିଭ ନିଆଯାଇଛି? କାଳିଆ ଯୋଜନା, ଭେରି ଗୁଡ୍। ତ ଏଇଥିରେ ଆମର କଣ ହଉଛି ନା ଯୋଉ ଫାର୍ମର ମାନଙ୍କୁ ଆମର ଇନସେଣ୍ଟିଭ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରାଯାଉଛି। ବଳରାମ ଯୋଜନାରେ ବି ଆମର ଯୋଉ ଲୋନ ଯୋଉ ଆମର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଫ୍ରି ଲୋନ ମିଳୁଛି ସେମାନଙ୍କୁ, ଲ୍ୟାଣ୍ଡଲେସ୍ ଲେବର ମାନଙ୍କୁ। ଆଉ କଣ ଭେରି ଗୁଡ୍, ଜ୍ୟାକଫ୍ରୁଟ୍ ମିଶନ ଅଛି, ମୋ ଜମି, ଓକେ, ଲ୍ୟାଣ୍ଡଲେସ୍ ଫାର୍ମର ଫର ବଲରାମ ଯୋଜନା, ଓକେ। ତାପରେ ଆମର ହଉଛି ଇନସେଣ୍ଟିଭ ଫର ହର୍ଟିକଲଚର ଆଣ୍ଡ ଫିସରି, ଭେରି ଗୁଡ୍। ଆଉ କଣ ଅଛି? ୱାନ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ୱାନ୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ, ଓଡ଼ିଶା ମିଲେଟ୍ ମିଶନ, ଭେରି ଗୁଡ୍। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଜନଜାତି ଜୀବିକା ମିଶନ, ଓକେ। ଆଉ କଣ ଅଛି? ନାଇଁ, ମୁକ୍ତା ମୁକ୍ତା ଆମର ଏଗ୍ରିକଲଚର ପାଇଁ ନୁହେଁ, ଓକେ। ମୋ ପୋଖରୀ, ଓକେ। ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ କୃଷି ବିକାଶ ଯୋଜନା, ଭେରି ଗୁଡ୍। ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ପଶୁଧନ ବିକାଶ ଯୋଜନା, ଭେରି ଗୁଡ୍। ମତ୍ସ୍ୟ ଉପରେ ଆମର, ଫିସରି ଉପରେ ଆମର ହେଇଛି, ଓକେ। ପିଏମ୍ କୁସୁମ, ଏଇଟା ପିଏମ୍ ପଳେଇଲା, ଏଇଟା ସିଏମ୍ ଯଦି ହେଇଥାନ୍ତା ହେଇଥାନ୍ତା, ଓକେ। ସୌର ଜଳନିଧି ଗୋଟେ ଜାଣିଛ? ସୌର ଜଳନିଧିରେ କଣ ହଉଛି, ସୋଲାର ପମ୍ପ ତମକୁ ଦିଆହଉଛି, ସେଇଥିରେ ତମେ ଇରିଗେସନରେ ତମେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିପାରିବ, ଓକେ। ସୌର ଜଳନିଧି ସୋଲାର ପମ୍ପ ଦିଆଯାଉଛି। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଫସଲ ବୀମା ଯୋଜନା, ଏଇଟା ଆମର ସେଣ୍ଟର ପାଇଁ କହିଥିଲା। ଆମେ ଓଡ଼ିଶାର କଣ କଣ ଇନିସିଏଟିଭ ଦେଖିବା, ଓକେ। ହର୍ଟିକଲଚର ମିଶନ, ୟେସ୍, ଓକେ। ସୋ ଏନି ହାଉ ଆମେ ଦେଖିବା ଏଇଥିରେ କଣ କଣ କେତେ, ଓକେ। ସୋ ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର କଣ କଣ ଇନିସିଏଟିଭ ଆମର ରହିଛି, ଓକେ। ତେଣୁ ଓଡ଼ିଶାର ଏଗ୍ରିକଲଚର ଯାହା ପଡିବ, ଲାଟେଷ୍ଟ ଡାଟା ଏଥିରେ ଅଛି, ତମେ ମାନେ ମାର୍କେଟରେ ସବୁ ବହି ମିଳୁଛି, କୋଉ ଡାଟା ପାଇବନି ଏଥିରେ, ଓକେ। ସେଥିରେ ରଫଲି ସବୁ ଜେନେରାଲାଇଜ୍ ରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ତ ଏଇଥିରୁ ତମେ ବଜେଟରୁ ନେଇପାରିବ, ଲାଟେଷ୍ଟ ଡାଟା ନେଇପାରିବ। ତ ଆମେ ଦେଖିବା ଆମର ଏଗ୍ରିକଲଚର ଆଉ ଆଲାଇଡ୍ ସେକ୍ଟର ପାଇଁ କଣ କଣ ଆମର ହେଇଛି ଆମେ ଦେଖିବା। ସୋ ପ୍ରଥମେ ତମେ ଯଦି ଦେଖିବ ଆମର ଏଗ୍ରିକଲଚରଟା,
अराउंड हमर केते ना 22.5% हमर ग्रॉस जेते की स्टेट रा जीडीपी को 22.5% हमर कोन होची कंट्रीब्यूट करूची एग्रीकल्चर आ अलाइड सेक्टर तमे एडा बडे पॉइंट लिखि परबे एडा कोर्ते लिखा हैची नाडा एज पर द ओडिसा इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 अनुसार तो हमर एग्रीकल्चर अलाइड सेक्टर केते दोची 22.5% एडा लिखिबो ओके तो जदी देखिबो हमर एग्रीकल्चर अलाइड सेक्टर तमे लास्ट पेटा लिखि परबे जे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट रे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उडे सर्वे करथिला को स्टेट केते फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करछि ओडिसा होछि नंबर 1 ओके नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वेयर ओडिसा हैज बीन रैंक्ड एज नंबर 1 स्टेट इन द कंट्री तमेडा कंक्लूजन ने किंबा इंट्रोडक्शन रे तमे लेखि परबो जे हमें एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एते होउछि हमर एक्सपोर्ट हां तो तमे लेखि परबो जे हमर एई थुल तमे जानि परछ जे एग्रीकल्चर सेक्टर रे हमर डेवलपमेंट हेछि इनिशिएटिव हमें कोन लेखिबा प्रथमे तमे कोन लेखि परबो कालिया योजना लेखि परबो कालिया कृषक असिस्टेंट फॉर लाइवलीहुड एंड इनकम ऑगमेंटेशन त कालिया योजना रे कोन दिया होउछि ना जोडा कि हमर तमकु फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाउछि केते दिया जाउछि 166 crore ना ए ग्लोबल बेंचमार्क इन एग्रीकल्चर एंड रिसर्च एंड एक्सटेंशन तो ये एटी को तमे कहि परबो जेहेतु एटा एग्रीकल्चर रो हमर रिसर्च आउ डेवलपमेंट पई काम करिवो तो ये एटी को एटा हमर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस करा जाउची सिमिलरली तमे आउ कोन लिखि परबो ना थर्ड पॉइंट हला तमरा नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन आसुची ए नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन रे 121 करोड़ खर्च करा हबो हॉर्टिकल्चर केवल एग्रीकल्चर नहीं हॉर्टिकल्चर माने कौन ओके तो तमरा जो हमर कौन ना तमरा फ्लावर हैला वेजिटेबल हैला तार ता ऊपर भी हमर कौन होची ना केमती एग्रीकल्चर से उडा भी हमर हेल्प करबो केवल तमे भाबनी जे एग्रीकल्चर माने केवल फूड ग्रेन एग्रीकल्चर रे फूड ग्रेन संगे हमर कौन ना फ्लोरिकल्चर हैला और तमर कौन ओके तो ए सब बुडा को तमे कहि परबो ओके सो नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन आसीछि जो थिरे हमर 121 करोर खर्च करा जाउछि पर नेशनल हॉर्टिकल्चर पई आउ सिमिलरली 381 करोर हमर हैज बीन प्रपोज्ड अंडर हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम पई हमर टू सिमुलेट एन एरिया ऑफ एक्टिविटीज फॉर प्रमोशन ऑफ हॉर्टिकल्चर क्रॉप आउ होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर सेक्टर तो एग्रीकल्चर सेक्टर रे तमे कोन कोन हमें कहिले ना कालिया मिशन कहि परबो ओई ओई रे हमरो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस हमें कहि परले हॉर्टिकल्चर प्रोग्राम हमरो कहि परबा नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन आसीछि ओके एंड आउ कोन कोन तमरो अछि हां नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट रे हमरो ओडिसा नंबर 1 जो रैंकिंग वाइज हमें देखिबा तापर जलनिधि स्कीम जोडा कि हमें सौर जलनिधि कहिले ए सौर जलनिधि रे हमरा कोन करा जाउची सौर जलनिधि रे हमरो तमकु रिन्यूएबल एनर्जी पर्टिकुलरली सोलर पावर यूज करके हमें पंप यूज करके हमें कोन इरिगेशन रे हेल्प करि परबो तो सौर जलनिधि प्रोग्राम टू हार्नेस रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी स्पेशली इन पावर इन एक्सेसिबल एरिया जो एरिया रे सपोज पावर नहीं सेठी के इरिगेशन हम तो सेठी हमें कौन कर ना सोलार पंप जदि तांको प्रोवाइड करबा थ्रू सोलार एनर्जी रु से उडा को चलीबा एंड फाइनली से एरिया रे हमर इरिगेशन हे परबो तो सौर जल निधि गोटे हमर जो गवर्नमेंट आसी छि जो थिरे की 2902 नंबर सोलार पावर प्राइवेट लिफ्ट इरिगेशन पॉइंट्स हैव बीन एस्टेब्लिश ओके सिमिलरली ओडिसा जैकफ्रूट मिशन ओके
Odisha Jackmode mission is to be implemented in 50 block of selected 9 district of the state within 5 years bhitare to eida bi amar kon hochi na agriculture and allied sector ko help karuchi jackfruit mission hela sarajal nidhi hela tapare amar kon na tamara different irrigation project bi asuchi agriculture ra development pai namku irrigation darkar irrigation pai ame kon kahile na tamara jemti ki indravati लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जोटा कि कलाहांडी अच्छे ओके तापरे तमर एडा अपर इंद्रावती गोटे लोअर इंद्रावती आसुची हमर नुआपड़ा बलांगीर देव इरिगेशन प्रोजेक्ट जोटा कि हमर आसुची कोठी ना मयूरभंज आ केन्दुझर एरिया रे देव इरिगेशन प्रोजेक्ट सिमिलरली गंगाधर मेहर लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट हमर आसीबो विजयपुर जो बरपाली बरगढ़ डिस्ट्रिक्ट रे आसुची तो तमर डिफरेंट हमर इरिगेशन प्रोजेक्ट आसुची कहले हमें एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलपमेंट करिया पई हमें कोन कहिथिले ना ओटे होलसम ओटे साइकिल कहिथिले बीज से बाजार तक बीज से बाजार तक माने कोन ना जेबे टू हमें क्वालिटी सीड ओटे एग्रीकल्चर पई हमें प्रथमे कोन क्वालिटी सीड दरकार क्वालिटी सीड तापरे तम पखरे पैसा नै किनिया पई हमें कोन कहिथिले ना प्रधानमंत्री किसान योजना 6000 टका दिया जाउ तमे क्वालिटी सीड किनिलो क्वालिटी सीड किनि सला पोरे तमे कोन करलो लगेलो लगेला पर तुमको पानी दरकार तो इरिगेशन प्रोजेक्ट इरिगेशन प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना पॉड ड्रॉप मोर क्रॉप आमे कहुचे एफिशिएंट इरिगेशन हमर रहउची तापर आमे कोन कहले फर्टिलाइजर प्रोवाइड करबा सोइल हेल्थ कार्ड आगे प्रथमे आनी की चेक करबा व्हाट आर द डेफिशिएंट से अनुसार आमे फर्टिलाइजर यूज करबा फर्टिलाइजर यूज कला पर जतले हमर टोटल प्रोडक्शन हबो प्रोडक्शन जेमति कोनसी नेचुरल कैलामिटी जको डिस्ट्रॉय न हे जाउ हमर आमे कोन कहिथिले प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना रे हमर कोन होची ना जदी डिस्ट्रॉय होची तमको बीमा दिया जाउची सेथिरे तमे रिकवर करि परिबो एंड सिमिलरली तमको बेटर प्रोडक्ट माने इनकम मिलिया पई तमे ई नाम कनेक्टिविटी करा देची सो दैट यू कैन सोल्ड योर प्रोडक्ट वेयर यू गेट बेटर प्राइस तो सेटा हमर कोन होची ना सेटा पाई परिबो एंड फाइनली कोन होची इवन इफ हमर कोल्ड स्टोरेज हेची जोथि कि तमे प्रोडक्ट उडा को तमर रखि परिबो ओके एंड एबे हमर कोन होची ना फार्मर मानकर इनकम को डबल करिया पय हमर एमएसपी को 1.5 टाइम्स हमर दिया जाय छी त हमर इरिगेशन होची ओटा इंपोर्टेंट जोटा कि ओडिसा रे तमे इंद्रावती कहि परिबो और तमे देव इरिगेशन गंगाधर मेहर लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट ए गुडा का हमर होची कोन ना प्रॉपर इरिगेशन जोगा जाउची हमर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट पय नेक्स्ट होची तमर बलराम योजना रे हमें कहिले कोन होची ना इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट टू शेयर क्रॉपर एस्पेशियली जो लैंडलेस लेबर तो सेमाने को इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट ए कम इंटरेस्ट रे सेमाने को लोन प्रोवाइड करा होची बल्लाम बल्लाम योजना रे हमर कोन जो माने लैंडलेस लेबर रहिले तो सेइडा नै नै आंसर मु अपलोड करिनी ओके जस्ट देख मु माने बनौ छी ओके पढू सबरे कर देबी ठीक अछि तो बल्लाम योजना रे हमर कोन होची ना शेयर क्रॉपर स्पेशियली लैंडलेस लेबर माने को हमर कोन ना तमरो इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट प्रोवाइड करा होची इवन इफ इंटरेस्ट फ्री लोन अप टू 50,000 टू द फार्मर अंडर कालिया स्कीम रे एंड इंटरेस्ट फ्री लोन फॉर सब्सिडी फर्टिलाइजर और सीड तो सीड फर्टिलाइजर पई हो किंबा तमरो फार्मर माने को अप टू 50,000 पई 50,000 तक हमरो इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाउची बिना इंटरेस्ट रे तमे लोन नबो चासबास करियो पुनि फिरेगा ओके तापरे ओडिसा मिलेट मिशन हमें कहिले 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट बोली कहा जाय छे एंड ओडिसा रे मोर मिलेट ऊपर फोकस करा हो छे जो एरिया उडा ड्रॉट एरिया जो उडा वाटर डेफिशिएंट एरिया जो थी हमरो प्रॉपर हमरो कोन ना इरिगेशन फैसिलिटीज नाही और वाटर डेफिशिएंट एरिया तो से एरिया रे तमरो मिलेट गोटे प्रोडक्ट तमे कोन करि परिबो ग्रेन जोडा कि तमे एग्रीकल्चर रे प्रोड्यूस करि परिबो एंड मिलेट को प्रोडक्शन केबे इंटरनेशनल जो प्लेटफार्म भी मोर हमरो प्रमोट करा देउ छी इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट सो ओडिसा इज पायनियरिंग सेटअप व्हिच वी हैव स्टार्टेड इन 2017 प्रमोट द क्लाइमेट रेजिलिएंट न्यूट्रिशनली रिच क्रॉप हमरो ओडिसा मिलेट मिशन सेति पई मांडिया दिवस बोली हमरो ओडिसा रे भी गोटे हमरो सेलिब्रेट करा देउ छी ओके नवंबर ओके नवंबर 10 रे हमरो मांडिया दिवस सेलिब्रेट करा जाउ छी तो तापरे मुख्यमंत्री केवल एग्रीकल्चर माने केवल भावनी जे हमरो केवल फूड ग्रेन
आमे अलाइड सेक्टर भी पचारे तेणु फिश कहीपर मिल्क प्रडक्शन कहीपर ओके बी प्रडक्शन सब हर्टिकलचर जैकफ्रुट मिशन सब कह सब गुडाक लिख ओके कारण ओडिशा रा कंटेंट तुम इजिली पाइबनी तेणु गोटे जगार सब अच्छी तेणु तुम लिखिपार सो मुख्यमंत्री आउ गए हूँ मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी कल्याण योजना तो मत्स्यजीवी मान कौन ना जो मैंने फिशरमैन रही तो फिशरमैन मान भी गवर्नमेंट कौन कर गोटे पॉलिसी नहीं कि आसी जो थी कि अम्ब्रेला स्कीम विदिन ये 17 नंबर ऑफ कंपोनेंट प्रपोज विथ बजेट आमर 210 कोटी टाइम खर्च कर 50,000 फिशरमैन मैंने बेनिफिट हे ओके सो 50,000 फिशरमैन मैंने बेनिफिट हे तो एग्जाम्पल तुम देपर कौन ना मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी कल्याण योजना नेक्स्ट आम सिमिलरली 180 crore अंडर स्कीम ब्लू रिवोल्यूशन फॉर इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट ऑफ द फिशरी ब्लू रिवोल्यूशन 180 crore आम खर्च कर सिमिलरली तुम अलाइड सेक्टर पोल्ट्री डेवलपमेंट तुम कौन आसवना जमती तुम पोल्ट्री फार्म आसो डॉग फार्म आसो बतक चाष है कुकुड़ा चाष है तो युवा जो आस तो आई भी 157 crore दिखाई नंबर मन न रख कि तुम एति मन रख जो आम पोल्ट्री डेवलपमेंट गवर्नमेंट इनिशिएटिव नहीं और ब्लू रेगुलेशन मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी कल्याण योजना जो फिशरमैन मान डेवलपमेंट फोकस करा जाउची ओके हाँ यस यस तो सिमिलरली ओडिशा मिलेट मिशन कथा कही पार ओडिशा मिलेट मिशन ने भी तुम कौन कही पार ना जमीक आम मिलेट उपर मोर फोकस करा जाउची सिमिलरली आम कौन कहले ओके इरिगेशन कथा तुम कही पार जो आम इंद्रावती है देव है गंगाधर मेहर तो युवा तुम कही पार नेक्स्ट आम कौन हूँ ना तुम राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना जो थी कि आम कौन हूँ ना काओ है तो पशुधन जो मैंने रही आम डोमेस्टिक एनिमल डोमेस्टिकेशन करुच एनिमल गुड़ाक छेली हो गाई हो युवाक आम करे एंड ये आम कौन हूँ ना व्हाइट रिवोल्यूशन मान मिल्क मोर फोकस करुचे तो आई 120 crore आम बजेट दि जाके 120 crore बजेट दि जाए कि कौन ना राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना व्हाइट रिवोल्यूशन फॉर डेवलपमेंट ऑफ द डेरी एंड लाइफ स्टॉक मैनेजमेंट ओके ये लिखिपर जो राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना और व्हाइट जो रिवोल्यूशन फॉर डेवलपमेंट ऑफ डेरी एंड लाइफ स्टॉक मैनेजमेंट ओके तापरे आर्टिफिशियल इनसेमिनेशन प्रोग्राम तो आमर जेनेटिक क्वालिटी ऑफ द कैटल फॉर एनहांसिंग मिल्क प्रोडक्शन एबे तमे कहुचे आमर डिफरेंट गोटे हाइब्रिड टाइप रे कौन हमें कहे हरियाणा जर्सी गाई जो आम कहे तो सिमिलरली जो मिल्क प्रोडक्शन अधिक आर्टिफिशियल इनसेमिनेशन हूँ फॉर इम्प्रूव द जेनेटिक क्वालिटी ऑफ द कैटल फॉर एनहांसिंग द मिल्क प्रोडक्शन ओके तेणु ओडिशा जो एग्रीकल्चर अलाइड सेक्टर देखिबो ए वर्ष बजेट रे कौन है तेणु तुम पाखे 10 टा पॉइंट रेडीमेड रहा दरकार तुम आम कौन कालिया योजना हो और तुम बलराम योजना हो और तुम कहीपर ओडिशा जैकफ्रूट मिशन हो ओडिशा हर्टिकल्चर मिशन हो मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी कल्याण योजना हो तुम सरजल निधि हो इरिगेशन लाइक आम इंद्रावती है और तुम देव है और तुम गंगाधर मेहर लिफ्ट इरिगेशन हो और राष्ट्रीय हो तो ये सब गुड़ाक तुम 10 टा पॉइंट फटाफट मन रहा दरकार जो ओडिशा रा एग्रीकल्चर पढ़ले ये वर्ष बजेट रे कौन कौन अच्छी ये पॉइंट तुम निहाती लिखा दरकार एंड तुम फाइनाली कह ओडिशा रे आमर जो एग्रीकल्चर इज ए मेजर सेक्टर व्वेयर मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट इज कमिंग थ्रू आमर एग्रीकल्चर एंड इट इज कंट्रीब्यूटेड अराउंड 22.5% टुवर्ड्स द स्टेट जीडीपी अकॉर्डिंग टू द इकोनॉमिक सर्वे 2022 and 2023 ओडिशा इकोनॉमिक सर्वे 2020 and 2023 सो ड्यू टू दिस मच माने इनिशिएटिव सो द अबव इनिशिएटिव ओडिशा गवर्नमेंट इज आमर कौन ना तुम इवन इफ एग्रीकल्चर तुम जान कृषि कर्मन अवार्ड रे ओडिशा नंबर 1 ओके एंड तुम लास्ट पॉइंट लिखिपर ड्यू टू ऑल दिस ओडिशा मीट इट्स फूड सिक्योरिटी एंड अकॉर्डिंग टू द नेशनल फूड सिक्योरिटी सर्वे ओडिशा इज द नंबर 1 कंट्री इन द नंबर 1 स्टेट इन द कंट्री ओके त
पूरा इंट्रोडक्शन 10टा पॉइंट रहिला फाइनली तमरो कंक्लूजन ओके okay? बुझी पालो ना बुझी पालो ना एंड ए जो पॉइंट्स गुडाक तुमको डायरेक्टली बजेट रु ही मु तुमको देखे दोची तुमको एडा शेयर भी करी थी ग्रुप रे एग्रीकल्चर पाई कौन कौन न्यू इनिशिएटिव है इसी ओके ओके तमे खाली जो जो पॉइंट गुडा का कहिले जस्ट तमे एठी भी मार्क करि परिबो ओके एग्रीकल्चर अलाइड सेक्टर रे कोन अछि 10 पेज रा डॉक्यूमेंट आकु रट्टा मारिक रख ओडिसा रा जहा पड़िबो इंडस्ट्री पड़ू रोड पड़ू एवरीथिंग 10टा 10टा पॉइंट इथि अछि ओके कोन ना एग्रीकल्चर बजेट रे तमे देखिबो मैक्सिमम एथरा केते बजेट हेछि 24829 करोड़ हमर खर्च करा जाय छि ओके तो 21% एटा हमरा मोर देन हमरा और 3 टाइम्स द बजट 2016-17 रे जति केहिला ताठू अधिक हमें कहिबा ओके तापर तमे कोन कहिबो कालिया स्कीम जोथि रे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर टू द फार्मर पूरा बुलेट पॉइंट रे दिहाय छि एमिति हि लिखिबो तमरा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर रे हमरा फार्मर मानु को प्रोवाइड करा होछि ओडिसा मिलेट मिशन फॉर प्रमोशन ऑफ द क्लाइमेट रेजिलिएंट एंड न्यूट्रिशनली रिच क्रॉप ओके 497 जदि भी तमे पॉइंट वाइज देखिबो डायरेक्टली पॉइंट अछि टू उठेबो नेक्स्ट होछि हमर कोन ना 166 करोड़ आज ग्रांट टू ओयूटी फॉर एग्रीकल्चर रिसर्च एजुकेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर व्हिच इज मोर देन 5 टाइम्स द बजट एलोकेशन एटा तमे लेखि परबो ओके तापर आउ कोन कोन डिस्कशन हमें कोन कले हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन कहले मु ओके तो समरीटा कहू जहा कहले हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम आ नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन कहली फॉर इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑफ द हॉर्टिकल्चर रहला तापर हमर कोन ना कैपिटल इन्वेस्टमेंट फॉर एस्टैब्लिशमेंट ऑफ 388 करोड़ टुवर्ड सब्सिडी फॉर कैपिटल इन्वेस्टमेंट हमर जेमति कि डीजल हमर पंप किनलो कि और एग्रीकल्चर जो कोनसी मशीनरीज किनलो त तापे हमर कोन होछि ना इंटरेस्ट सबमिशन दिया होछि सौर जल निधि हमें कहले 250 कोटी खर्च करा जइबो टू ब्रिंगिंग मोर एरिया अंडर एश्योर्ड इरिगेशन एथि हमर जो एरिया उडा को जो वाटर स्ट्रेस एरिया रहू जो इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं तो सोलार पंप हमें एटी प्रोवाइड करू छे सौर जल निधि हमें कहि परबा सिमिलरली हमर कोन होची ना तमरो 445 करोड़ हमर होची स्टेट इंसेंटिव फॉर माइक्रो इरिगेशन राष्ट्रीय कृषि विकास योजना तापर होची फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन 52 करोड़ प्रोवाइडेड टू सपोर्ट फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन एटा कहि परियो फॉर प्रोडक्शन हो एग्रीगेशन हो स्टोरेज प्रोसेसिंग डिस्ट्रीब्यूशन पाई हमर होची तापर इंटरेस्ट सब्सिडी सबमिशन फॉर फार्म लोन तापर हमर सिमिलरली हमर कोन ना तमरो इंटरेस्ट फ्री लोन हमर फॉर प्रोक्योरमेंट ऑफ द फर्टिलाइजर और सीड ऑफ फर्टिलाइजर पाई तुमको इंटरेस्ट फ्री लोन मिलिबो कॉर्पस फंड हमर एंड आउ कोन कोन थिला ना हमें कहिले गोटेला प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना वाला आ फिशरी एनिमल रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट गोटे क्रिएट करा छि तापर मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी योजना हमें कहले मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी कल्याण योजना जो थी कि 210 करोड़ खर्च करा जाउ छि टू बेनिफिट 50,000 फिशरी ओके तापर हमर कोन ना गवर्नमेंट फिश फार्म हमर रहला देवी रिवर एटा को भी हमर कोन ना प्रोविजन ऑफ 20 करोड़ फॉर डिग्रेडेशन फॉर हमर ड्रेजिंग ऑफ रिवर माउथ अस्तरंग एटा तमे कहि परिबो इंपोर्टेंट जोडा का हमें कहले ब्लू रिवोल्यूशन पे 182 करोड़ है जी पोल्ट्री डेवलपमेंट स्कीम आसी छि तापर राष्ट्रीय पशुधन योजना ओके लाइफ स्टॉक एंड हेल्थ और डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम पे तो एति कि तमे यूज करि परिबो पैसा आसिक एथिरे कह आम जोड़ी एथिरे डेवलपमेंट करूछु ओके ओके ठीक अच्छी तो एग्रीकल्चर बुझी पालो ना नहीं पढ़ले ओडिशा रा एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर तमरो एग्रीकल्चर सेंटर रो एग्रीकल्चर ओडिशा रो पढ़ले तमे करि परिबो 10टा पॉइंट रेडीमेड पॉइंट अछि एथिरो ही तमे उठेई परिबो ओके नेक्स्ट हमें देखिबा जे ओडिशा रो कोन कोन रिलेटेड टू हाँ मेजर चैलेंजेस इन रोड रेलवे और ट्रांसपोर्ट इन ओडिशा
and the steps taken by Odisha to address this. माने पूरा सिलेबस रे लिखा है जे हमारा रोड रेलवे और ट्रांसपोर्ट सेक्टर रे ओडिसा रे कौन प्रॉब्लम अछि आउ गवर्नमेंट ता पई कौन इनिशिएटिव ले छि. ओके कौन पॉइंट कहि परबो कौन चैलेंजेस सम को लागो छि ओडिसा रे रास्ता घाट रेलवे हो पोर्ट हो सबुति पई कौन चैलेंजेस तमे कौन देखु छि. लैंड एक्विजिशन प्रॉब्लम गोटे यस. ओके ट्राइबल एरिया रे हमर फॉरेस्ट राइट एक्ट. हां आउ कोन ट्राइबल एरिया रे इशू रहउछि आउ कोन एनवायरमेंटल इशू रहउछि. ओके ओके प्रॉपर माने तमे कहउछ से लैक ऑफ रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हला पोर्ट हला सबुथरे हमें लैक अछे. रेलवे नेटवर्क हमर पुअर अछि. ओके अर्बन रूरल डिस्पैरिटी लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर कनेक्टिविटी डिफिकल्ट टेरेन वेरी गुड काजल डिफिकल्ट टेरेन हमर इंफ्रास्ट्रक्चर जोडा धर हिली एरिया रहउछि वेस्टर्न एरिया रे तो से एरिया रे तमरो रेलवे हो तमरो जो रोड कनेक्टिविटी हो हमरो ठीक रे हेई परेनि. इवन इफ नक्सल अफेक्टेड एरिया गुडा को भी हमरो कोनो ठीक रे डेवलपमेंट हेई परेनि. लैंड एनक्रोचमेंट होछि तो हमर कोन होछि ना एमाने कोन डेवलपमेंट ना रे हमर कोन लैंड एनक्रोचमेंट करूछन्ति. तापर होछि लैक ऑफ ऑल वेदर रोड. ओके तो लैंड एक्विजिशन हला डिले इन फंडिंग एनवायरमेंट क्लियरेंस तापर लैक ऑफ कैपेसिटी बिल्डिंग. ओके आउ कोन कोन कहछ एयर पॉल्यूशन इज एक्सट्रीमिज्म इशू. ओके हाँ एक्सट्रीमिज्म गोटे कही पार से करा दौ ना डेवलपमेंट कम नक्सल एरिया तुम डेवलपमेंट कम कर तुमको मारदेवे. ओके तो सहीटा गोटे एक्सट्रीमिज्म इश्यू रहा मिसमेनेजमेंट ऑफ फंड वेरियस टोपोग्राफी. ओके ओके तो यही गुडाक आम कौन हो मैंने जो मैंने अनलाइन ओके आउ कौन पॉइंट तुम कही पार ओके पुअर क्वालिटी ऑफ वर्क रास्ता तो तैयारी हो किंतु क्वालिटी नहीं रास्ता रो. ओके तो एडा हो जे मेजर चैलेंजेस तो हमें देखिबा कौन कौन चैलेंजेस देखिबा तो मेन हला पुअर रोड कनेक्टिविटी एंड क्वालिटी इन द रिमोट एंड ट्राइबल एरिया स्पेशली इन द हिली आउट पास्ट एरिया एक रे सेठी तो हमर कौन होची ना तुम देखिबो रोड तैयारी नै थिबो छ मास जाय नै थिबो रोड रो अवस्था पूरा खराब हो जाए. सो पुअर रोड कनेक्टिविटी एक रे क्वालिटी एंड कनेक्टिविटी दीटा एक कंप्रोमाइज हो जिन रिमोट आउ ट्राइबल एरिया रे हिली आउ फॉरेस्ट रीजन रे इनएडिक्वेट रेल नेटवर्क एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सब आड़े हमर रेलवे नेटवर्क जाइले जति के हमर रहिबा कथा तमे कंपेयर टू अदर स्टेट देखो ओडिसा रो रेल नेटवर्क इज वेरी पुअर. ओके तापरे रिजल्टिंग इन लो रेल डेंसिटी एंड स्लो ट्रेन स्पीड हमर रहुची लिमिटेड एयर कनेक्टिविटी आल्सो आमर एयरपोर्ट केवल गोटे आगु भुवनेश्वर थिला एबे जयपुर आउ आमर झासुगुडा रे ओपन करा जायची आगु प्लान करा देउची आमर मालकानगिरी रे भी ओपन करा जिवो. ओके एंड पुरी रे भी गोटे आमर ओपन करिया पे प्लान करा जाउची तो राउरकेला हां राउरकेला भी तेनु एई सब होजे कोन ना लिमिटेड एयर कनेक्टिविटी आमर ओडिसा रे तो वाटर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज ओडिसा रे भी वाटर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज भी आमर कोन होची ना कम रहुची ठीक है म्यूट करो. हाँ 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 तो सेटा तो एटा तमर होची कोन ना एटा रहुची हमें देखिबा गवर्नमेंट कोन इनिशिएटिव नेइची आ पई हमें देखिबा जो कोन कोन इनिशिएटिव नेइची तमरो 5000 किलोमीटर ऑफ रोड्स एक्टिव ब्रिज अंडर वेरियस स्कीम जेमती के हमरा बिजू सेतु योजना अछि मुख्यमंत्री सड़क योजना अछि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना अछि तो एइडर अछि हमें मेजर एइठु देखिबा प्रथमे तमे जदि देखिबो एइठु देखो छु. ओके जदि रोड कनेक्टिविटी और रोड रेलवे नेटवर्क एथिरे ओडिसा रो गोटे अचीवर स्टेटस हमको दिया जाए
our state has been labeled as achiever among the 8 coastal states. Jetiki achanti coastal state bitre Odisha is named as achiever state in the 8 coastal state. In the recent annual assessment for logistic is across different state lead jo amara gote jo survey hothila se survey anusare Odisha hochi achiever re asuchi. Okay, 8 ta coastal state bitre Odisha achiever re asuchi. And आपाय तमरो जानिछ जे हमर ओडिसा रे ओडे लॉजिस्टिक पॉलिसी 2022 भी लॉन्च करा है छि पर्टिकुलरली हमर रोड रेलवे एयर कनेक्टिविटी को केमिति आमे इम्प्रूवमेंट करिबा त सेथि पय हमर ओडिसा लॉजिस्टिक पॉलिसी एडा लेखिबो बजेट रे मेंशन अछि. ओके सिमिलरली तमे आमे देखिबा फर्स्ट हमर पोर्ट रो डेवलपमेंट कोन है छि ओडिसा रे यदि देखिबो मेरीटाइम स्टेट भितरे हमें कहले जे ओडिसा त हमर मेरीटाइम स्टेट हमर रहउची बाली यात्रा डिफाइन दैट कि हमें इंडोनेशिया बाली जाउथले थ्रो द जो ट्रेड रूट करउथले बाय हमर सी थ्रो रे त इंडिया हैज 14 जो ओडिसा रे हमर 14 टा पोटेंशियल साइट अछि फॉर डेवलपिंग नॉन मेजर पोर्ट त आ भितरु हमर धामरा आ गोपालपुर ऑलरेडी एटा फंक्शनिंग रे अछि धामरा आउ गोपालपुर. ओके एंड दीटा आउ वर्तमान डेवलपमेंट चली छि गोटे ला अस्तरंग आ गोटे सुवर्ण रेखा त पोर्ट डेवलपमेंट रे तमे कहि परिबो जे हमर 14 टा पोटेंशियल साइड अछि ता भितरु ऑलरेडी धामरा आउ गोपालपुर ऑलरेडी फंक्शनिंग आउ दीटा आसु छि अस्तरंग आउ सुवर्ण रेखा आसु छि. त सिमिलरली हमर पोर्ट डेवलपमेंट पई इवन इफ गवर्नमेंट कोन करू छि प्राइवेट डेवलपर मानकु हमर इनवाइट करूछि सेति पई हमर ओडिसा पोर्ट पॉलिसी 2022 भी गोटे हमर कोन होउछि ना वाज रिलीज्ड इन द मेक इन ओडिसा त ओडिसा रा पोर्ट रा डेवलपमेंट केमिति करिवा सेति पई हमर मेक इन ओडिसा रा कॉन्क्लेव रे पोर्ट पॉलिसी 2022 भी हमर आसीछि. ओके त इंडस्ट्रियल पॉलिसी ओडिसा लॉजिस्टिक पॉलिसी गोटे हमर होउछि 2022 जोथरी कि रोड रेलवे आउ हमर जो एयर पोर्ट रा डेवलपमेंट पई हमर करिवा तो आमे पोर्ट डेवलपमेंट तमे एग्जांपल दे परिबो धामरा गोपालपुर अस्तरंग आ सुवर्ण रेखा इन पाइपलाइन एंड हमर ओडिसा पोर्ट पॉलिसी आसुछि. ओके एडा भी कोठी हमर कहबो जे हमर ओडिसा रो एयर एयरपोर्ट डेवलपमेंट पई भी आमे मोर फोकस करू छे एंदी कहिले जे आमे कोठी झासुगुडा रे हमर आसीछि नुवा एयरपोर्ट कनेक्टिविटी आसीछि और तमे कहि परिबो जे कोठु ना तमे आउडे हमर होची कोठी ना तमर जयपुर जेमति हेचे एग्जांपल दे परे बिजू बाबूंकर डाकोडा एयरलाइन भी हमरो शोकेस करा जाई छे जोठे बिजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो हमें मोर फोकस करू छे अवेयरनेस क्रिएट करू छे हमरो जो एयरपोर्ट सेक्शन को जेमति हमें कहले बिजू पटनायक फॉर हिज डेयर डेविल इंडोनेशियन मिशन द डाकोडा हैज बीन रिस्टोर्ड टू शोकेस भुवनेश्वर एडा दरकार नाही किंतु एग्जांपल तमे जोठी हमरो ओडिसा रो एयर कनेक्टिविटी को शोकेस करिया पई तमे एग्जांपल गोटे एथि कोठी दे परबो बट एटा गोटे रिलेवेंट पॉइंट नु हे किंतु तमे गोटे कोठी लेखि परबो जेहेतु एटा गवर्नमेंट एते हाईलाइट करितला. ओके तापर ओडिसा सिविल एविएशन पॉलिसी 2022 देख पोर्ट पॉलिसी हला तापर तमर होची लॉजिस्टिक पॉलिसी हला सिविल एविएशन पॉलिसी माने तमर जेमदि के हम कहले एयर कनेक्टिविटी को केमिदि हमर मोर करा जीवो जेमदि आमे कहले जयपुर हला झासुगुडा हला और तमरो एबे पुरी रे खोला जाउची जो मालकानगिरी रे खोला जीवो तो ता पई कोन करा जीवो ना इंप्रूव द एयर कनेक्टिविटी अनलॉक द पोटेंशियल इन द सेक्टर एंड क्रिएट जॉब फॉर द बिजनेस तो ओडिसा सिविल एविएशन पॉलिसी हमरो आसीछि. सिमिलरली उड़ान स्कीम उड़े देश का आम नागरिक. ओके उड़ान स्कीम रे कोन हुए ना जो एरिया गुडा का हमरो कोन होची ना तमरो प्रॉपर आमे कहिले जे जो जेमति कि जयपुर गोटे हला और झासुगुडा जोटा हला जोटा कि थ्री टायर और सेकंड टायर सिटी जोडा का रहला. ओके तो सेही गुडा का हमर कोन होची ना तार केमति एयर कनेक्टिविटी करा जीव सेति पई हमर उड़ान स्कीम रे तार डेवलपमेंट करा होची तमे भुवनेश्वर एबे जयपुर जीव 2500 टका लागुची. ओके तो गोटे घंटा रो फ्लाइट भितरे 2500 टका भितरे तमे जाके पहुंच जीवो. ओके जयपुर रे तो उड़ान स्कीम रे हमर कोन होची ना जेमति कि तमे कहि परिबो कनेक्टिंग द एयरपोर्ट लाइक हमर झासुगुडा हला जयपुर हला आउ कोन कोन हमर पाइपलाइन रे अछि
आमर जगन्नाथ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पुरी को आमर इंटरनेशनल एयरपोर्ट क्रिएट करा जाउ छी ओके सिमिलरली तमरा कोरापुट रे आमे कहले जयपुर एटा हमरा गला हेई गलानी तापर हमरा उत्केला हमरा होउची कलाहांडी रे ओटे आसुची तापर रेंगेलुंडा हमरा गंजाम रे आसुची मालकानगिरी रे भी हमरा ओटे आसुची अन मालकानगिरी डिस्ट्रिक्ट रे भी हमरा एयर कनेक्टिविटी हमरा आसी तनु एग्जांपल दे परबो उड़ान स्कीम रे ओडिसा रो ए जो जो पर्टिकुलर एरिया मु जतले कहूची रोड कनेक्टिविटी नेटवर्क आउ पोर्ट आउ एयर कनेक्टिविटी तो किसी एग्जांपल तुम दबो ओके तो एयर कनेक्टिविटी रे उड़ान स्कीम लिखी पारिबो ओडिशा सिविल एविएशन पॉलिसी 2022 लिखी पारिबो पोर्ट रे तुम जदि लिखिबो पोर्ट ओडिशा पोर्ट पॉलिसी 2022 कोन कोन कहली तुमको गोपालपुर कहली पारादीप पोर्ट कहली धामरा पोर्ट कहली अस्तरंग आसुची सुवर्णरेखा हमर आसुची तो सेटा पोर्ट पॉलिसी रे हमर आइ पारिबो ओके आन तुम इंट्रोडक्शन दे पारिबो कि ओडिशा हमर अचीवर स्टेट रे आसुची अकॉर्डिंग टू द लीड सर्वे ओके तापर हमर कोन होची ना तमे जदि देखिबो फ्लाइट कनेक्टिविटी तो एटा हमर रहिला इवन इफ हमर इंटरनेशनल कनेक्टिविटी रहउची ओडिसा को एबे हमर दुबई को डायरेक्टली फ्लाइट रहउची सिंगापुर को डायरेक्ट फ्लाइट अछि बैंकॉक को डायरेक्ट फ्लाइट अछि तो इवन इफ कनेक्टिविटी टू दुबई विल ओपन टू मिडिल ईस्ट जेहेतु दुबई गोटे इंपोर्टेंट सेंटर टू मिडिल ईस्ट को तो आमे मिडिल ईस्ट को कनेक्ट कले सिमिलरली तमे यूरोप को कनेक्ट कले बियॉन्ड वाइल द कनेक्टिविटी टू सिंगापुर एंड बैंकॉक विल ओपन ओडिशा द साउथ ईस्ट एंड फार ईस्ट एशिया तो इट विल हमर कौन कराबो ना एफडीआई आसीबो एंड तमरा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़िबो इन्वेस्टमेंट इकोसिस्टम बढ़िबो टूरिज्म कल्चरल एक्सचेंज बढ़िबो ओके तो एटा हमर कौन ना तमे एयर कनेक्टिविटी कथा तमे लिखि परिबो इवन इफ रोड कनेक्टिविटी हमें जो कहिले और इंडस्ट्री हमें कहि परिबो आम बस स्टाण क्रिएट हो तुम देख मैंने बरमुंडा बस स्टाण डेवलपमेंट हूँ कटक बस स्टाण अलरेडी इनाग्रेटेड आ डेवलपमेंट हो सारी सो आम बस स्टाण तो आम बस स्टाण यहाँ कौन हूँ ना स्कीम व्विज इम्प्लीमेंटेड बाय ओडिशा ओएसआरटीसी इन इच ब्लक अफ ओडिशा प्रति ब्लक को प्रति ब्लक आम बस स्टाण स्कीम कौन ना ये 55 फास्ट फेज रे 55 बस स्टैंड वेयर डेवलप आर डिफरेंट लोकेशन एंड दिस विल बेनिफिट 75 lakh पीपल इन द स्टेट एंड क्रिएट न्यू जॉब अपॉर्चुनिटी एंड एड द वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप विथ कमर्शियल अपॉर्चुनिटी तो यदि आम बस कनेक्टिविटी जदि ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी देले तो डेफिनेटली सेमानकर बिजनेस गोटे जगह आउ गोटे जगह से कौन करेंगे ना प्रोडक्ट नहीं बिक्री करेंगे तो आम बस स्टैंड गोटे तुम लिखिपर एटा जोटा कमर्सियल पॉइंट ऑफ व्यू गुरुप्रिया सेतु हाँ लक्ष्मी बस तमें कही परिबो वेरी गुड हमर एबे लक्ष्मी लक्ष्मी बस कोड है हाँ रोड कनेक्टिविटी पाई लक्ष्मी बस तमर प्रति गाँव रु शहर को कनेक्ट करिया पाई लक्ष्मी बस योजना हमर आसी ओके गुरुप्रिया सेतु गुरुप्रिया सेतु ब्रिज टा जोटा मालकानगिरी एरिया रे स्वाभिमान अंचल इज द बेस्ट एग्जांपल ऑफ दिस गवर्नमेंट सेंसिटिविटी टू कनेक्ट द रिमोटेस्ट पार्ट ऑफ द स्टेट तो रिमोट एरिया को कनेक्टिविटी पाई तमे एग्जांपल दे परबो गुरुप्रिया सेतु कथा जोटा कि हमरा मालकानगिरी एरिया रे आसी सिमिलरली तमे कहि परबो आउ कोन ना टू प्रोवाइड बेस्ट कनेक्टिविटी इन द वेस्टर्न ओडिसा गोटे 4-lane बिजु एक्सप्रेस हाईवे आसी बिजु एक्सप्रेस हाईवे कनेक्टिंग राउरकेला टू अंपानी फॉर ए लेंथ ऑफ 546 किलोमीटर 546 किलोमीटर बिजु एक्सप्रेस वे आमर क्रिएट करा जाय छी तो दिस विल बी ए ड्राइवर ऑफ द इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ द वेस्टर्न ओडिशा जेते तमे वेस्टर्न ओडिशा रो डेवलपमेंट कथा में कहूचे और रीजनल डिस्पैरिटी कहूचे वेस्टर्न ओडिशा ईस्टर्न ओडिशा तो हमरा लेस डेवलप बोली कहूचे हमें एग्जांपल दोचे बिजू केबीके योजना होची और तमे बिजू कंधमाल योजना हला तमरा वेस्टर्न डेवलपमेंट काउंसिल कथा कहले तमे बिजू एक्सप्रेस कथा भी तमे लेखि परबो ओके जोडा के हमरा ओडे इकोनॉमिक ग्रोथ टू द वेस्टर्न ओडिशा हमारा रहुची एटा फर्स्ट फेज रो सेकंड फेज पई हमरा कोन होची ना बिजू एक्सप्रेस फेज 2 आसुची जोटा हमरा कनेक्ट करिवो बरमपुर टू जयपुर ओके 335 किलोमीटर पाखा बाकी कनेक्ट करिवो आ पई 6100 करोर हमरा खर्च करा जाउची ओके तापर एटा हला रोड कनेक्टिविटी तमे लक्ष्मी बस कथा कहिलो आमो
बस स्टैंड कथा कही पार स्वाभिमान अंचल गुरुप्रिया सेतु कथा कही पार विजु एक्सप्रेस कनेक्टिंग टू राउरकेला टू अंपानी आम रहा ओके तो यहाँ तुम कौन ना रोड कनेक्टिविटी एबे ब्रिज कनेक्टिविटी कौन ना विजु सेतु योजना तो विजु सेतु योजन आमर अलरेडी 1238 ब्रिज आमर कंस्ट्रक्टेड सर कंप्लीटेड हो गला एंड 900 प्रोजेक्ट आट डिफरेंट स्टेज रे हमर एग्जीक्यूशन हेउची ता पे हमर 5168 करोर खर्च करा जाउची सिमिलरली हमर मुख्यमंत्री सड़क योजना में प्रधानमंत्री सड़क योजना जेंती कहले हमर जो पक्का सड़क आमी कहउचे ऑल वेदर रोड हमर रहउची तो मुख्यमंत्री सड़क योजना रे 2071 कोटी टका हमर खर्च करा जाउची एंड प्लानिंग टू टेक of another 15,000 kilometer of rural road with an investment of 12,000 crore in the next 5 years re amara target achi e mukhya mantri sadak yojana re 15,000 kilometer rural road amara construct karaj okay ha metro katha kahi pare very good metro koutu koutu connect asiba prathame bhubaneswar तो कटक भुवनेश्वर अच्छा त्रिशूलिया लिखे पड़े ओके त्रिशूलिया टू भुवनेश्वर ओके कौन आसीगला ओपीएस केतड़ा सीट है हमारा 404 399 ओके ओके 399 टा हमारा पोस्ट त्रिशूलिया टा में भी चेंज है जेबे जो नुवा बस स्टैंड जो तैयार है जी सेटा को माने ये प्रोजेक्ट टा कैंसिल है कि एटा को ऐड हबो अच्छा केतड़ा ओएस रा पोस्ट अछि 30 टा जमा 30 टा ओएस एथे ओमेन केतड़ा 10 टा ओमेन 56 टा ओएफएस आउ ओपीएस 6 टा पुलिस एथरो आरथन नथिला ओपीएस आउ ओएफएस नथिला 6 टा कोऑपरेटिव सर्विस ओसीएस 12 टा आउ ह ओआरएस 90 मु आउडे आता पे करबा में ओके ओआरएस 90 सायतेर त 399 ओके एथरा कमी छि तनो जो माने ह 11 से पिला कहथले काहे एते माने ओके त एनी हाउ तो 683 आउ 244 पोस्ट एथर होची हला ओपने से जो हमें कहिले 683 पोस्ट ए वर्ष बाहर छि जो 244 पोस्ट होची खाली ओएस रो माने हाथ छड़ा जिए हरेइबो ए वर्ष गोटे गोल्डन अपॉर्चुनिटी हरेइबो 30 टा सीट एथिरे तुम भाव 10 रैंक भीतर रहिले पुआ पिला को मिलियो जाई कि ओएस रो सीट एथर 150 रही भी तुम ओएस रीट तेणु जी डेईबार अच्छे यही डेईब ओके पढ़ जी जान लगे पढ़ 30-40 दिन पढ़ कारण रैंक तो पाइब ए बर्ष जदि भल से पढ़ी रैंक पाइज रैंक पाइबार किसी नहीं ओएस पाइबार अच्छे तो 244 पोस्ट 40-45 दिन अच्छी जी जान लगे कि आग को आहरी डिफिकल्ट ओके तेणु नेक्स्ट इयर को पिला कंपटीशन जो भाया प्रिलिम क्वेश्चन पड़ी ग्यारंटेड ना प्रिलिम पास करें ग्यारंटेड दे कि कारण से मोमेंट रे को माइंड सेट रही पिला वर्षा का पढ़ी भी इंटरव्यू दे कि भी प्रिलिम क्वालिफाई कर बिकज से मोमेंट रे कौन तुम माइंड सेट कम कर तुम जो पैनिक ठीक रे पिला अच्छा लास्ट को गोल बुलाऊँ तो पिला अच्छा ये जगह बी मारे लास्ट को तरबर कंटिन्यूसली भूल तेणु पाइबार अच्छी वर्ष पाइबार अच्छी ओपीएससी आम एम कहले हिस्ट्री के 683 पोस्ट बाहर कि वर्ष भी बाहर लाइन ओके तेणु ना 244 पोस्ट ओएस सीट के आगु बाहरी तो दिस इज द गोल्डन ईयर पढ़ जी जान लगे कि मानते एमती ना कि तुमको एवं जी खाली डिस्कसन करुचे तुम मु मार्केट रही तुम देखी दि
यू कैन नॉट गेट दिस टाइप ऑफ कंटेंट तुम कौटी पाइबनी डायरेक्टली तेणु तुमको तुम्हें मुझे जे तुमको पाइबा तुम निजर एफर्ट तुमको सक्सेस आड़ को लेकिन तुम जब डिपेंड कर बही पढ़ी देले मोर कि को कोचिंग इंस्टीट्यूट जॉइन कर देले हो जीवो ना जी पाइब तार निजर एफर्ट जो पाइब पिला जो मैंने पाइक जा मानने परिश्रम करके आसिक मॉक टेस्ट लिखुं ओके एंड तुम परिश्रम जो मैंने करेफिनेटली पाइबे लास्ट टाइम जिते जन आम प्राय दे प्राय समस्त लिखुले आसिक ऑफलाइन रे समस्ते इंटरव्यू जाइए मैक्सिमम पिला पाइगे ओके सी आस ब्रह्मपुर परीक्षा देवाई से परीक्षा दिन आस ब्रह्मपुर परीक्षा देवे रात फेरबे सी आसर जो कौट आस तुम्हें नयागढ़ नयागढ़ से आस परीक्षा देवे क्लास करेंगे जी तो कहीं से तो ओएस पाई मान वर्ष ओईएस पाई ओके तेणु परिश्रम करने पड़ो तुम तुम्हें कह जे मोर कम अच्छी मोर मु कज जो पाइली नो एक्सक्यूज समस्त पाखे भी किसी ना कि प्रोब्लेम अच्छी ताद किए से प्रोब्लेम को क्रस करके एफर्ट दे कि आगे जी सी डिजर्व तेणु समस्त पाखे प्रोब्लेम अच्छी कहार फाइनेंशियल प्रॉब्लम कहार फैमिली प्रॉब्लम कहार पर्सनल प्रॉब्लम सब प्रॉब्लम को क्रॉस करके जी आगे जापरला से हम सक्सेस अदरवाइज नॉलेज प्राय समस्त पाखे सेम अच्छी कंटेंट तो समस्त को दिगला तेणु ताकू पढ़ी किए लिखिक ठीक है रिप्रेजेंट कर सक्सेस पाइब ओके सो डोंट वरी आई होप माने तुम्हें मैंने जो मैंने देखुच बहुत पिला मान बहुत एफर्ट दौरान एफर्ट भिजिबुल होेफिनेटली एवर्ष बहुत जो मैंने कि जानवे 500 प्लस पिला जो मैंने कि डिजर्विंग कैंडिडेट पाइबे मैंने जीक बर्तमान आम खाता देखुचु एंड पाखापाखी जो ये 1700-1800 पिला मिसिक जो ऑनलाइन ऑफलाइन दौरान 500 मान प्लस पिला डिजर्विंग अच्छा जो मैंने पाइबे ओके तेणु तुम एफर्ट दि 40 दिन पढ़ाई मुझे 40 डेज इज एनफ टू क्रैक दिस मेन एग्जाम ओके ठीक अच्छे तो आम डिस्कशन करवा बुझीपार तुमको कौन कौन मुझे ओके तो जदि रोड कनेक्टिविटी ये पढ़ला जे तुम सिलेबस अच्छी कौन कौन चैलेंजेस तुम चैलेंजेस तो लिखिपर जो पुअर कनेक्टिविटी क्वालिटी इन द रिमोट एरिया ट्राइबल एरिया हिल एरिया और फॉरेस्ट रीजन रहुची इनएडिक्वेट रेल नेटवर्क रहुची इंफ्रास्ट्रक्चर रहुची तापरे लो रेल डेंसिटी रहुची लिमिटेड एयर आउ वाटर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज रहुची रेस्ट्रिक्शन इन द पोटेंशियल फॉर टूरिज्म आउ ट्रेड रहुची कौन कौन आम इनिशिएटिव आम कहले हेडिंग रे तुमको कहली जेंति बिजु सेतु योजना है मुख्यमंत्री सड़क योजना है तुम जो रेलवे इनफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ओरी टेल होती मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे अंडर ओडिशा रेल इंफ्रास्ट्रक्चर तो ये आम देखिपर कौन कौन आम जो कनेक्टिविटी आम देखिपर जमीक आम अचीवर स्टेट आमको दि जाए पोर्ट डेवलपमेंट धामरा गोपालपुर अस्तरंग सुवर्णरेखा तापर आमर तुम सिविल एविएशन पॉलिसी 2022 तुम यहाँ कहीपर ओडिशा पोर्ट पॉलिसी को लिखिपर तापर लॉजिस्टिक पॉलिसी उड़ान स्कीम तुम लिखिपर को कनेक्टिविटी झारसुगुड़ा जयपुर आउ आमको आगे आसूस जगन्नाथ पुरी और तुम कलाहांडी आसूस यू गुड़ाक तुम लिखिपर सिमिलरली आम बस स्टैंड है तुम लक्ष्मी बस योजना है तापर स्वाभिमान अंचल कथा कहीपर विजु एक्सप्रेस कथा कहीपर विजु सेतु योजना कहीपर मुख्यमंत्री सड़क योजना सात आठटा दसटा पॉइंट लिखिथ खाता जी देख पिला सब जान ओके तो से एग्जांपल तुम दवा दरकार जोटा कि रिसेंटली चली तुम खाता लिखुजे खाली लो कनेक्टिविटी ये ना कि कौन तुमको एग्जांपल तुम दि जमी कह स्वाभिमान अंचल गुरुप्रिया सेतु कथा विजु एक्सप्रेस वे जोड़ा कि वेस्टर्न ओडिशा रे तुम डायरेक्ट तुम दिजे कौ कौ जाए कनेक्टिविटी 546 किलोमीटर ओके हाँ जो गुडाक लाटेस्ट जो गुडाक अच्छी तुम से कौन कर कनेक्टिविटी जो ये गुडाक तुम दब सो दैट कि तुम आंसर टा इट सुड बी डिफरेंट देन अदर्स एवर्ष क्वालिटी आंसर मुझे खाली आंसर हेले चलोनी क्वालिटी आंसर भी देखा कारण एव्रीथिंग समस्त जना देखुन कौन एक्सट्रा आज जन करी केमी भल लिखिपर तो से रिप्रेजेंटेशन आम बहुत मैटर करके तो यहाँ तुम रहा
सो जस्ट आम तुमको समराइज कर दौर तुम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा ओके रेड रेलवे ट्रांसपोर्ट तो केते हमर एथरो ना गोटे लाइन लिखि परबो कैपिटल आउटले हमर 51683 करोर हमर खर्च कराय छि तो एथिने हमर रोड ब्रिज एयरपोर्ट रेलवे कनेक्टिविटी व्हिच इज 34% हायर देन द लास्ट ईयर प्रोविजन अपेक्षा हमर रहै छि तो आपै 40 करोर ग्रांट टू रोड सेफ्टी फंड सिमिलरली मुख्यमंत्री सड़क सुरक्षा योजना पे हमर चारिटा इंस्टीट्यूशन ड्राइविंग ट्रेनिंग रिसर्च इंस्टीट्यूशन हमर केंदुझर बरमपुर गंजाम रे हमर बणई सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट सतिया जयपुर डिस्ट्रिक्ट रे हमर आसी छि मेजर क्वालिटी ड्राइवर मानक पई ओके तापरे हमर ऑटोमेटेड टेस्टिंग स्टेशन एंड ट्रक टर्मिनल हला तापरे तमरो उड़ान स्कीम रे हमर कोन होची झारसुगुड़ा जयपुर एमन कनेक्टिविटी करा जाय छि बिजु पटनायक एरोस्पेस एकेडमी हमर बारिशाल ढेंकानाल आसुची इनटू ए वर्ल्ड क्लास पायलट ट्रेनिंग सेंटर हमर आसुची ढेंकानाल ले एडा भी एग्जांपल तमे देई परबो 100 करोड़ पाथ ब्रेकिंग इनिशिएटिव फॉर डायरेक्ट फ्लाइट कनेक्टिविटी टू दुबई सिंगापुर बैंकॉक आम बस स्टैंड स्कीम रे हमर 150 करोड़ जो खर्च करा होची लोकेशन एक्सेसिबल मल्टी मॉडल इनिशिएटिव लैक्मी फॉर फैसिलिटेट अश्योर्ड एंड अफोर्डेबल ट्रांसपोर्टेशन फॉर पीपल अक्रॉस द स्टेट तापरे हमरो डबल लेनिंग अबाउट 3000 किलोमीटर विल इंप्रूव राइडिंग क्वालिटी तो आउ कोन कोन हमर होची बिजु सेतु योजना में कहिले 1900 कोटी टका हमर खर्च करा होची मुख्यमंत्री सड़क योजना 2071 कोटी टका हमर खर्च करा जीवो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना हला आन तमरो एतिक तमे कहि परबा हमर कोटा ना रोड कनेक्टिविटी पे हमें आउ तमको जोडा दिल्ली धामरा फमरा जोडा क दिल्ली मु सेडा को भी लिखि परबा ओके बुलेट पॉइंट तमे एमिदी 7 8 टा 10 टा पॉइंट लिखि दियो परीक्षा रे तमको सेठी भाबिया को टाइम है गोटे क्वेश्चन 15 मार्क होची 10.5 मिनिट गोटे 10 मार्क होची 6 मिनिट तमे यदि भाबिबो लिखिबो तमको लास्ट आडू कोनो ना आउ फास्ट टू तमे यदि राइडिंग प्रैक्टिस करिनो प्रथम रु चारि फाळे लिखिबो लास्ट आडू को तीनटा वर्ड लिखिबो सेमिदि नै कंसिस्टेंसी मेंटेन करिवो 10टा पॉइंट 10टा पॉइंट 10 मार्क रे 10टा पॉइंट 15 मार्क रे 12 13टा 13 14टा पॉइंट रहिवो इंट्रोडक्शन कंक्लूजन प्रॉपर स्ट्रक्चर रे लिखिवो आउ हैंडराइटिंग भलो थिबा दरकार ओके ठीक अछि सो नेक्स्ट हमें कोन करिवा ना डिस्कशन करिवा तो मेजर चैलेंज इन द इंडस्ट्रियलाइजेशन इन ओडिसा एंड द स्टेप्स टेकन बाय द गवर्नमेंट टू एड्रेस दिस कौन कौन आम इंडस्ट्रियलाइजेशन को लेकिन कौन चैलेंजेस रोचे पूरा सिलेबस जहाँ लिखाई मुझे सेम क्वेश्चन पकई एंड डिस्कशन करी तुम करदे गल परीक्षा जहाँ पड़ो आर भितर ही पड़ो तक ही तुमको करार अच्छे तुमको रेडीमेड आंसर कहला कौन कौन रमको क्वेश्चन भी कहला कौन कौन रमको खाली बर्तमान है गोटे कि पढ़ की मुंडे रखिक लिखिक आसवर अच्छे से जी करदेल ताल जीवन जाक एंजय कर ओके ठीक अच्छे कह कौन कौन चैलेंजेस बर्तन अच्छी कह ओके तो इंडस्ट्रियल क्लीयरेंस पॉलिसी वेरी गुड काजल और कौन एनवायरमेंट कंसर्न ओके इंडस्ट्रियलाइजेशन लैंड एक्विजिशन गोटे प्रॉब्लम तो लैंड एक्विजिशन जो ही हमें कहले पोस्ट को पड़ेगा ओके ड्रेनेज सिस्टम ओके ठीक अच्छे लैक ऑफ स्किल मैन पावर आम कहे ओडिशा तो गोटे मिनरल रिसोर्स रिच स्टेट आम कंट्री देखा किंतु से भाई आम जो इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री आम लैक कर कौन पाई ना एक तो प्रॉपर मैन पावर आम स्किल मैन पावर ना ओके स्किल मैन पावर गोटे एनवायरमेंट क्लीयरेंस लैंड एक्विजिशन गोटे प्रॉब्लम रहा साइक्लोन ओके जो डिजास्टर नेचुरल डिजास्टर लाइक तुम इंडस्ट्री तुम सब डिजास्टर गोटे प्रॉब्लम रोचे इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर पुअर एंटरप्रेन्योरशिप
ବ୍ୟୁରୋକ୍ରାଟିକ୍ ହର୍ଡଲ୍ସ, ଏଇଟା ବି ଠିକ କଥା, ଯୋଉ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ପଇସା ଯାଇନି ତମର ଆପ୍ରୁଭାଲ ହେଇପାରିବନି। ଓକେ, ସୋ ବ୍ୟୁରୋକ୍ରାଟିକ୍ ହର୍ଡଲ୍, ସୋ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଅଫ ଲୋକାଲ ପିପୁଲ, ତାପରେ ଆମର ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ଅଫ ସିଭିକ ସୋସାଇଟି, ର ମେଟେରିଆଲ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ, ର ମେଟେରିଆଲ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଆମର ବହୁତ ଗୁଡ଼େ, ଯେତିକି କାପାସିଟି ଆମର ଷ୍ଟିଲ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକ ପ୍ରଡକ୍ସନ କରିବା କଥା, ବିକଜ ଦେ ଡୋଣ୍ଟ ହାଭ ଦ ମାନେ ସେତିକି ର ମେଟେରିଆଲ ସେମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯାଉନି, ସେଇଟା ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଉଛି। ଓକେ, କନେକ୍ଟିଭିଟି ଇସ୍ୟୁ, ଟ୍ରାଇବାଲ ମୁଭମେଣ୍ଟ, ଏକ୍ସଟ୍ରିମିଜିମ, ବହୁତ ପଏଣ୍ଟ କଲ ଏକ୍ସଟ୍ରିମିଜିମ, ତାପରେ ତମର ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଅଫ ଦ ଟ୍ରାଇବ। ଓକେ, ଏନ୍ଜିଓ ବାଲା ଆମର ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ଲୋକାଲ ପିପୁଲ, ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ରିହାବିଲିଟେସନ, କରପ୍ସନ ଆଣ୍ଡ ନେକ୍ସସ। ଓକେ, କରପ୍ସନ ରହୁଛି, ଓକେ, ତ ଏତେ ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଲା, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କିଛି କରୁଛି ନା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କିଛି କରୁନି? କଣ କରୁଛି ତମେ ଗୋଟେ ଜାଣିଛ, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବ୍ୟାଙ୍କ ଅଛି, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବ୍ୟାଙ୍କ ଅଛି ଯୋଉଥିରେ କି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କଣ କରିବ ନା ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଦବ, ଯେତେବେଳେ ଯିଏ ବାହାରୁ ଆସିବ ବିଜନେସ କରିବା ପାଇଁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବ୍ୟାଙ୍କ, ସେଥିପାଇଁ ଆମର ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ବ୍ୟାଙ୍କ ଗୋଟେ ଓଡ଼ିଶା କରିଛି ଯେ ଆଉ କାହାକୁ ମାଗିବାକୁ ପଡ଼ିବନି, ସେ ଏରିଆକୁ ତମେ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ। ଏବେ ଚନ୍ଦକା, ଚନ୍ଦକାକୁ ଆମର ସ୍ପେଶିଆଲ ଇକୋନୋମିକ ଜୋନ ଯୋଉଟାକି ଆମେ କହିବା ଆଇଟି ହବ କହିଛେ, ଇଷ୍ଟର୍ନ ସାଇଡରେ ୱାନ୍ ଅଫ ଦ ମେଜର ଆମର ଆଇଟି ହବ ହଉଛି ଆମର ଭୁବନେଶ୍ୱର, ଚନ୍ଦକା ଏରିଆ ଯୋଉ ରହୁଛି, ଇନ୍ଫୋସିଟି ଯୋଉଟାକୁ ଆମେ କହୁଛେ, ତ ସେଇଟା ହଉଛି ଆମର କଣ ନା ସ୍ପେଶିଆଲ ଇକୋନୋମିକ ଜୋନ। ତମର ଜାଣିଛ ଆମର ଯାଜପୁରର କଳିଙ୍ଗ ନଗର, ତ ଦ୍ୟାଟ ଇଜ ହଉଛି ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚରିଂ ଜୋନ ଆମେ କହୁଛେ, ତ ସେଇଠି ଆମର ଟାଟା ଷ୍ଟିଲ ରହିଲା, ଆମର ନୀଳାଚଳ ଷ୍ଟିଲ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ରହିଲା, ହେଲା ଜିନ୍ଦଲ ରହିଲା, ଏସ୍ଆର ହେରିକା ସବୁ ଗୁଡ଼ାଏ ଅଛି ଆମର, ତ ସେଇଟା ହଉଛି ଆମର ନ୍ୟାସନାଲ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚରିଂ ଜୋନ ତ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲ ପଲିସି ଅନୁସାରେ। ତ ସିମିଲାରଲି ଗୋଟେ ଟେକ୍ସଟାଇଲ ପାର୍କ ଆସୁଛି ତମର କୋଉଠି, ପାରାଦୀପରେ ଆସୁଛି, ପାରାଦୀପରେ ଆମର କଣ ନା ଟେକ୍ସଟାଇଲ ପାର୍କ ଆସୁଛି, ତ ସିମିଲାରଲି ତମର ରିଫାଇନର ବି ଆମର ଆସୁଛି। ଓକେ, ଫୁଡ ପ୍ରୋସେସିଂ, ମେଗା ଫୁଡ ପ୍ରୋସେସିଂ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ଆମର କଣ ନା ନୟାଗଡ଼ରେ ନା ଆମର କୋଉଠି ଗୋଟେ ଆସୁଛି, ଯୋଉଥିରେ କି ଆମର ପପକର୍ଣ୍ଣର ଯୋଉ ଫୁଡ ମାନେ ପପକର୍ଣ୍ଣ ତିଆରି କରାଯିବ, ମେଜରୁ ଆମର ପପକର୍ଣ୍ଣ ତିଆରି କରାଯିବ, ଫୁଡ ପ୍ରୋସେସିଂ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ। ହଁ, ଷ୍ଟିଲ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ତ ତମେ କହିପାରିବ ଯେ ଆମର ରହୁଛି ଏଗୁଡ଼ାକ। ଓକେ, ଆଲୁମିନିୟମ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ ହେଲା, ଏଗୁଡ଼ା ହେଲା ନୂଆ ଆମର ଏଫଡିଆଇରେ ଯଦି ଦେଖିବା ଆମେ ଏଇଥର ମେକ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ମେକ୍ ଇନ୍ ଓଡ଼ିଶା କନକ୍ଲେଭରେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ 10 ଲକ୍ଷର ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ଆମର ଆସିଛି, ମାନେ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ଅଛି ଆସିବ ବୋଲି। ଓକେ, ତ ଆମର ଗୋଟେ ଜାଣିଛ ଓ ହବ କ୍ରିଏଟ କରାହେଇଛି, ଓଡ଼ିଶା ଯୋଉ ହବ କ୍ରିଏଟ କରାହେଇଛି, ଓ ହବ କଣ ପାଇଁ ତିଆରି କରାହେଇଛି ନା ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ, ତମେ କୌଣସି ଇଣ୍ଟରପ୍ରିନରସିପରେ ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ ଯଦି କ୍ରିଏଟ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛ ତାହେଲେ ତମକୁ କଣ ନା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଲୋନ ଦବ, ଓ ହବ ଆମର କ୍ରିଏଟ କରାଯାଇଛି। ଓକେ, ହଁ, ଓଡ଼ିଶା ଭିଜନ, ଓଡ଼ିଶା ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ପ୍ଲାନ ଭିଜନ 2025, ଫୁଡ ପାର୍କ ହେଲା, ମେଗା ଆଲୁମିନିୟମ ପାର୍କ, ଭେରି ଗୁଡ, ମେଗା ଆଲୁମିନିୟମ ପାର୍କ ଆମର କୋଉଠି ଅନୁଗୁଳରେ କ୍ରିଏଟ କରାଯାଇଛି, ମେଗା ଆଲୁମିନିୟମ ପାର୍କ ଆମର। ଓକେ, ତ ଏଇସବୁ ଗୁଡାକ ଆମର ୱାଲ, ହଁ, ଗୋ ସିଫ୍ଟ, ଗୋ ସ୍ୱିଫ୍ଟ, ତ ଏଇଥିରେ କଣ ନା ତମକୁ ଇଜିଲି କ୍ଲିୟରାନ୍ସ, ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ତମେ ଆପ୍ଲିକେସନ ପଡିବ, ତମର କ୍ଲିୟରାନ୍ସ ତମେ ନିଜେ ଦେଖିପାରିବ ମୋର କୋଉଠି ଆମର ଆପ୍ଲିକେସନଟା ଅଛି, ତ ସେଇ ଗୁଡାକ ତମେ ଦେଖିପାରିବ। ଓକେ, ସୋ ଆମେ ଦେଖିବା କଣ କଣ ଆମର ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନକୁ ନେଇକି ଆମର କଣ କଣ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ ରହୁଛି, ସଚ୍ ଆଜ୍ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ରହିଲା, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆକ୍ୱିଜିସନ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ରହିଲା, ଓକେ, ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ରହିଲା, ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଆକ୍ୱିଜିସନ ରହିଲା, ରିହାବିଲିଟେସନ, ରିସେଟଲମେଣ୍ଟ ଗୋଟେ, ହ୍ୟୁମାନ ରାଇଟ ଭାଓଲେସନ ବି ଆମର ରହୁଛି। ଓକେ, ସ୍କିଲ ଗ୍ୟାପ୍ ଆଣ୍ଡ ଅନଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ, ଗୋଟେ ଆମର ସ୍କିଲ ଗ୍ୟାପ୍ ରହୁଛି, ଆମେ ତ କହିଲେ ଓଡ଼ିଶା ଗୋଟେ ମିନେରାଲ ରିସୋର୍ସ ରିଚ୍ ଷ୍ଟେଟ ବୋଲି, କିନ୍ତୁ ଆମର ସେଇ ଭଳିଆ ସ୍କିଲ ଲେବର ନାହାନ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ ଆମର କଣ ନା ଆମେ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚରିଂ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ଏତେ ଆମେ କରିପାରୁନେ, ଏସ୍ପେସିଆଲି ଇନ୍ ଦ ରୁରାଲ ଆଉ ଟ୍ରାଇବାଲ ଏରିଆରେ। ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହାଜ୍ ଟେକେନ୍ ସେଭରାଲ ଇନିସିଏଟିଭ, ତ କଣ କଣ ଇନିସିଏଟିଭ ଆମର ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ବର୍ତ୍ତମାନ ନେଇଛି ଦେଖିବା, ଯେ ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହାଜ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଲିଡରସିପ ପୋଜିସନ ଇନ୍ ସେଭରାଲ ସେକ୍ଟର ଅଫ ଦ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି। ଆମର ଯେମିତିକି ଆମେ 2000 ବେଳକୁ ଆମର କାପାସିଟି ଥିଲା 2 ମିଲିୟନ ଟନ୍ ଷ୍ଟିଲ ଆମେ ପ୍ରଡକ୍ସନ କରୁଥିଲେ ଦୁଇଟା ପ୍ଲାଣ୍ଟ, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ କେତେ 30 ମିଲିୟନ ଟନ୍ ଆମର ପ୍ରଡକ୍ସନ କରୁଛେ, ପ୍ଲସ୍ ମୋର ଦେନ୍ 10 ଲାର୍ଜ ଷ୍ଟିଲ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ଆମର ଅଛି,
ओके तेणु स्टील आम मिनरल जो कह इंडस्ट्री रे से नेशनल जो मैन्युफैक्चरिंग जोन क्रिएट करा कलिंग नगर जाजपुर रोड क्रिएट कराई तो मैन्युफैक्चरिंग डेवलपमेंट पर्टिकुलरली स्टील है इवन 0.5 मिलियन टन एल्युमिनियम इन वन प्लांट जमीन नाल्को आम कहीपर और 3.5 इन 4 प्लांट सीमेंट फैक्ट्री 2.5 मिलियन टन सीमेंट इन 2 प्लांट आई थिंक तुम झारसुगुड़ा ना बरगढ़ कौट सीमेंट प्लांट अच्छी बरगढ़ तो सिमिलरली कौन हूँ ना वी हैव अचीव सिमिलर प्रोग्रेस इन केमिकल है पेट्रोकेमिकल टेक्सटाइल फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री तो आम जब देखो आम जीडीपी को स्टेट जीडीपी को कंट्रीब्यूशन इंडस्ट्री रे कही एग्रीकल्चर के 22.5 तो आर के 40% कंट्रीब्यूशन एबे टुडे मैन्युफैक्चरिंग हाँ टुडे मैन्युफैक्चरिंग एंड तुम सर्विस सेक्टर मानने नियरली 40% कंट्रीब्यूशन कर रिलेटेड टू आम स्टेट जीडीपी को ओके तो यहाँ तुम लिखिपर ओके 40% टू आवर स्टेट जीडीपी को दौरान सिमिलरली तुम कौन कौन को इंडस्ट्रियल पार्क क्रिएट कराई एग्जांपल पारादीप ओके प्लास्टिक पार्क अनुगुल एल्युमिनियम पार्क गोटे अनुगुल मेगा एल्युमिनियम पार्क गोटे एग्जांपल दे पार खोर्धार गोटे फूड पार्क ओके फूड पार्क हूँ लेखुड़ाक कारण बहुत पिला जान नौटि कौन हूँ तो जो खोर्धार फूड पार्क हूँ डेरास गोटे हूँ कौन सी फुड पार्क हूँ डेरास तो 14 एमएसएमई पार्क आर अंडर कंस्ट्रक्शन ओके सो दिस इंफ्रास्ट्रक्चर विल हेल्प कर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इन ओडिशा रे तो माइक्रो स्मॉल आउ मीडियम एंटरप्राइजेस आसुची सिमिलरली सेवरल इंडस्ट्रियल पार्क आर बीइंग सेट अप अलोंग विथ बिजु एक्सप्रेस वे आमे कहले वेस्टर्न जो एरिया रे मोर डेवलपमेंट पई बिजु एक्सप्रेस वे आसीची तो सेटा इंडस्ट्री पई हमर कोन होची ना मोर इकोनॉमिक ग्रोथ रे हेल्प करिवो ओके तापर हमर ओडे दीपा ओडे आसीची दीपा कोन ना ओडे न्यू स्कीम जोडा की डिस्ट्रिक्ट इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी तो डिस्ट्रिक्ट रे केमिदि हमर इंडस्ट्रियल प्रमोशन करा जीवो तो ता गोटे नुआ डिपार्टमेंट क्रिएट करा जाइछि दीपा बोली इन दिस ईयर बजेट विथ एन एलोकेशन ऑफ 15 क्रोर हमर खर्च करा जाउछि ओके तो तापर हमर कोन ना लैंड बैंक इन द स्टेट तो 200 क्रोर खर्च करा जाउछि लैंड बैंक इन द स्टेट पै 280 क्रोर अंडर क्लस्टर डेवलपमेंट फंड ओके तापर मेगा टेक्सटाइल पार्क हमर धामरा भद्रक रे हमर आसुछि ओके तापर 220 क्रोर फॉर क्रिएटिंग ए कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट एट पारादीप फॉर पीसी पीआईआर ओके तो एटा तमे लिखि परिबो टेक्सटाइल पार्क आ धामरा हला और तमरा कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट हला पारादीप रे मेगा एल्युमिनियम पार्क अनुगुले तमे कहिलो एंड सिमिलरली कॉलिंग स्टूडियो को रिवाइव करा जाउछ 55 कोटी टका हमर खर्च करा जाउछ कॉलिंग स्टेडियम जो बंद हे कि पड़ीथिला तो ताकु रिवाइव करा जाउछ हमर 55 क्रोर खर्च करा जाय कि ता छड़ा तमे लिखि परिबो स्पेशल इकोनॉमिक जोन जेमिति कि हमर कोन होछि चंदकारे हमर एसीजेड आईटी पई आमे कहिले तो सेटा क्रिएट करा होछि जाजपुर रे आमे कहिले नेशनल मैन्युफैक्चरिंग जोन हमर क्रिएट करा जाउछि ओके तो एगुडा एग्जांपल देई परिबो आउ तमर एबे गुटे नुवा हमर गवर्नमेंट प्रपोजल नै कि आसीछि चीफ मिनिस्टर्स पोस्ट कोविड रिवाइवल पैकेज फॉर एमएसएमई तो एमएसएमई सेक्टर जेहेतु पोस्ट जो कोविड टाइम रे से गुडाकर मोस्ट हिटेड एरिया हमर हेतला एंड दे हैव लॉस अ लॉट ऑफ माने से मानकर फाइनेंशियल इशू ड्यू टू दैट से माने चीफ मिनिस्टर हमर कोन करछन ओडे रिवाइवल पैकेज नै के आछन जो थरे कि इंटरेस्ट सबवेंशन ऑन द वर्किंग कैपिटल ऑफ द लोन तमे जेतले जो वर्किंग कैपिटल ऊपर जदी लोन नउछ तमकु इंटरेस्ट किछि छाड करा जे ओके तो चीफ मिनिस्टर पोस्ट कोविड तमे जानि छ जे जेमति कि एग्रीकल्चर रे तुम 7% लोन अच्छे तुम जब 3 वर्ष सुधि दौच तुमको 4% इंटरेस्ट लगे 3% छाड तो यहाँ कौन 7% 4% हो गला मानते 3% छाड हो गला तो यहाँ हूँ इंटरेस्ट सबवेंशन आम कह तो किसी वर्किंग कैपिटल तुम जो नौ जी इंटरेस्ट तो गवर्नमेंट कौन कर इंटरेस्ट तुमको फ्री करदे ओके सो व्हेयर बाय इंटरेस्ट ऑन द वर्किंग कैपिटल लोन अवेल फ्रॉम द बैंक व्हेयर कैश क्रेडिट लिमिट अप टू 10 लाख पर्यंत इज फुली रिइम्बर्स जेतिकि तमर आ पई इंटरेस्ट आसीथिबो 10 लाख पर्यंत तमकु हेडा फेरै दे फुली रिइम्बर्समेंट करा दियो तो आ पई चीफ मिनिस्टर
पोस्ट कोविड रिवाइवल पैकेज फॉर एमएसएमई सेक्टर ओडिशा हब ओडिशा रा ओ हब गोटे हमर अछि कोन ना एडा हमर स्टार्टअप इकोसिस्टम को डेवलपमेंट करय पे सो ओडिशा जो हब हैज बीन प्रमोटिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम इन द स्टेट जोडा कि हमर पूरा स्टेट गवर्नमेंट रो एटा तमे जदि स्टार्टअप खोलिया को चाहो एठो जाई कि लोन ना एप्लीकेशन बकाओ पैसा गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा दबो तमे आनी कि बिजनेस करि परबो ओ हब हैज बीन प्रमोटिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम इन द स्टेट जोडा कि हमर स्टेट गवर्नमेंट अंडर रे आसुछि खदी आउ भिलेज इंडस्ट्री डेवलपमेंट करा जाउछि इंडस्ट्री माने तमे खाली भावनि जे एल्युमिनियम आयरन एम हे खदी आउ भिलेज इंडस्ट्री भी अछि सिमिलरली ओ चिप ओडिशा चिप प्रोग्राम टू क्रिएट अ इकोसिस्टम इन द फील्ड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स डिजाइन त ओ चिप त एडा भी तमे कहि परबो ओ चिप होजि कोडा तमे एमिति एग्जांपल दबो जोथिरे कि तम आंसर अन्य मानक आंसर चिट एडा नथिबो ओ चिप हो ओ हब हो ओडिशा जोटा कि हम स्टार्टअप इकोसिस्टम हो और समस्त लिखिबे हमर जो जणे जदि किछ न पढ़ी कि जाई से लिखि परबे जे हां हमर एससीजेड अछि चंदकारे और हमर पारादीप रे पोर्ट पई हमर ओडे जो टोटल ओडे हमर एससीजेड खोला जाई छि और मैन्युफैक्चरिंग जोन जाजपुर अछि और ओडिशा हमर कोन ना मेक इन ओडिसा एउडा को माने जदि न पढ़ी कि लिखि परबे जे पढ़ीबा पिला जो माने ओएस पाइबे जो माने रैंक 100 कि 50 भीतर पाइबे से माने एक्स्ट्रा एउडा लिखिबे ओ हब लिखिब ओ चिप लिखिब ओके तो ओडिशा चिप प्रोग्राम कौन बैड आसुची ना क्रिएट एन इकोसिस्टम इन द फील्ड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग ओके तो सिमिलरली आउ कौन ना तमरो अंडरसी केबल जो जाइचे पुरी रे पुरी अंडरसी केबल लैंडिंग स्टेशन एट पुरी इज बीइंग प्लान टू मेक डाटा रिलायबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी हम जेंदी कहूचे तमरो डाटा इंटरनेट कनेक्टिविटी आनिया पई हमर अंडरसी केबल थ्रो माने हमें ए प्रोग्राम टा चालू छी पुरी रोडा स्टार्ट होची सो दिस लैंडिंग स्टेशन विल इनविगोरेट द डाटा सेंटर एंटरटेनमेंट टेलीकॉम और फिनटेक मार्केट इन ओडिशा तो ओडिशा दस कैन बिकम ए डिजिटल हब फॉर द ईस्ट सेंट्रल एंड नॉर्थ ईस्ट ओके तापरे मो सेवा केंद्र जो थिरे कि तमरा कोन पब्लिक डिलीवरी ऑफ द गवर्नमेंट सर्विस हमरा होची तो तमे एबे जहां भी जीव मो सेवा केंद्र और कॉमन सर्विस सेंटर को जाई कि तुमको इनकम सर्टिफिकेट दरकार तुमको परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट दरकार जहां भी दरकार यू कैन अप्लाई हियर ओके और कास्ट सर्टिफिकेट दरकार एठी तमे तो दीज आर द इनिशिएटिव जोडा कि ओडिसा को ट्रांसफॉर्म करिवो ओटे मॉडर्न आउ एडवांस इंडस्ट्रियल स्टेट हिसाब रे हमरा करिवो ओके सो इंडस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू रु तमे जानी पालो केते उडे एग्जांपल लेखिबो ओके हां टूरिज्म पे इको टूरिज्म कथा कहि परिबो ओके आ कोन कोन रहिला कहि दे मु एठी लेखि दे सो दैट तमे नोट करो इको टूरिज्म पे हमर ओडा अछि इको ओडा 5 टू 60 हां ओके टूर गोटे हमर एक्स्ट्रा ऐड हे छे आ कोन हाँ इंडस्ट्रियल पॉलिसी मु कहले ना इंडस्ट्रियल पॉलिसी जोडा कि तमरो 2022 आसी छि ता पई ओके आउ कोन कोन हमरो ओडिसा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट विजन प्लान 2025 ता योडा तमे कहि परिबो ओके एक्स्ट्रा पॉइंट आउ किछि गो स्विफ्ट जने कहिथिले हमरो एटा कोन ना तमे गोटे जागा को जाउछ इजीली केमिति बिजनेस करि परिबो आमे कहू छि इज ऑफ डूइंग बिजनेस त सेहिथिरे गोटे जागा को गलो तमकु इजिली बिजनेस करिया पई कोन करिया दरकार ना से एरिया रे तमको प्रथमे लैंड एक्विजिशन करिया दरकार इजिली लैंड मिलुथिबो तापर तमर एनवायरमेंट क्लियरेंस कमिटी रु मिलुथिबा दरकार तापर रॉ मटेरियल मिलुथिबा दरकार लेबर मिलुथिबा दरकार ओके तो सब जिंस तमे कहिबो वाटर इलेक्ट्रिसिटी सब अवेलेबल थिबा दरकार नहले हेई परिबनि तो हमर ओडिसा धर कोडी गला बेले धर नियमगिरी आमे कहिबा नियमगिरी एरिया रे हमर वेदांत एल्युमिना एक्सट्रैक्शन करिया चाहुतला किन लोक माने सेठी प्रोटेस्ट पाले कि तमे एठी खोली परिबनि काहे कि नियमगिरी जो पहाड़ सी होछन राजा हमर तो इट विल बी से मानकर कल्चरल लिंक अछि सेति पई सेठी बंद हे गला तो एटा ओटे इंडस्ट्रियल चैलेंजेस जोटा कि ट्राइबल पीपल दे तमे से एरिया रे ओटे डेवलपमेंट करिया को चाहु छ ओटे इंडस्ट्री तो इट विल बी हमर कोन ना जो दे हैव टू फेस ए चैलेंज फ्रॉम द लोकल पीपल एनजीओ माने भी अछन्ति से माने भी प्रोटेस्ट करबे कि नाही तमे एठी खोलिले एठी दूषित हो पानी एयर पोल्यूशन हो वाटर पोल्यूशन हो से माने भी लोक माने करे दो ना आ तांकु एठी इंडस्ट्री न करिया पई भी पैसा दिया जाउची अन्य माने पैसा लगे कि लोक माने को प्रोटेस्ट करउछ ओके सो लॉट ऑफ चैलेंज हमरा एथिरे
अच्छी ओके ठीक अच्छे तो यहाँ तुम रहा कौन ना फाइनल वर्तमान मत कह जो फास्ट क्वेश्चन आम न्यू ओडिशा आम एंड एम्पावर ओडिशा थिला ए वर्षर बजेट थीम हूँ तुम ओडिशा बजेट गोटे क्वेश्चन जदि पढ़ला ओडिशा बजेट हूँ ये वर्षर थीम हूँ न्यू ओडिशा एम्पावर ओडिशा तो एम्पावर आउ न्यू ओडिशा करने गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा कौन कौन इनिशिएटिव दिस इज द क्वेश्चन धर तुम मेन में पढ़ला तुम कौन कही पार जो एम्पावर आउ न्यू ओडिशा कौन कौन इनिशिएटिव माने गवर्नमेंट वर्तमान कौन हूँ यहाँ पूरा ओवरऑल गोटे डायमेंशन ऑल सेक्टर रे एजुकेशन रे कौन है हेल्थ रे कौन है एग्रीकल्चर रे कौन है ओके एबे नुवा ओडिशा उठा अछि ओके स्पोर्ट्स पै भी हमर डेवलपमेंट हमर करा जाउ छी ओके सेइटा हला केवल नुवा ओडिशा उठे स्कीम मु कहउ छी जे नुवा ओडिशा एम्पावर ओडिशा तो एइटा बजेट रो थीम थिला ए वर्ष तो नुवा ओडिशा एम्पावर ओडिशा पै गवर्नमेंट कोन कोन इनिशिएटिव तमे नै छी कहि चला मते ओके माने केते गुडे माने वर्तमान जगह रे तमे कोन कहबो ना जो गुडा गवर्नमेंट हाईलाइट कर छी भुवनेश्वर बुली जीव जो गुडा पोस्टर मरा है छी दैट इज द आंसर ओके तमरा बिजु स्वास्थ्य कल्याण योजना रे हमर 5 लाख टका दिया जाउ छी एंड वुमेन जदि थिबा हमर 10 लाख गला तो एडा होला हेल्थ पै ओके हेल्थ पै तमरा बिजु स्वास्थ्य कल्याण योजना गला आ गुटे दिटा तमे हेल्थ तमे भांगी दियो जे हेल्थ रे कोन एजुकेशन रे कोन रोड सेक्टर कोन पूरा भांगी गोटे दिटा पॉइंट तमे लिखिबो इतरे हेल्थ रे तमे गोटे पॉइंट बिजु स्वास्थ्य कल्याण योजना रहिबो और निरामय स्कीम जो थिरे कि तमरा कोन हे छि फ्रीली मेडिसिन दिया जाउ छि तमकु गवर्नमेंट रे माने जिबो बे कैपिटल हॉस्पिटल अगेरे गोटे स्टोर अछि तमे ठिया हबो लाइन लगे कि मागणा रे औषध नै केसि निरामय स्कीम रे हां निदान आउ निरामय स्कीम दिडा गला आउ कोन मुख्यमंत्री वायु सेवा योजना ओके एयर एम्बुलेंस करा जाउ छि तमरा मेडिकल कॉलेज नुवा मेडिकल कॉलेज खोला जाय छि ओके तापरे एससीबी को हमरा एम्स प्लस इंस्टीट्यूशन करा जाय छि छटा हमरा नुवा मेडिकल कॉलेज खोला जाउ छि तमरा हमें कहले कोरापुट रे जो शहीद लक्ष्मण नायक हला तालचेर हला पुरी रे हला ओके जाजपुर रे हमरा प्लान करा जाउ छि ओके हमें वर्तमान हमें वर्तमान हेल्थ कहले वर्तमान हेल्थ सर वर्तमान आस एजुकेशन को एजुकेशन कौन है मो स्कूल एकलव्य मॉडल स्कूल है ना ओडिशा हाँ कह आदर्श ओके ओके आदर्श विद्यालय ओडिशा आदर्श विद्यालय आउ कौन है ओके मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार मेधावी छात्र पुरस्कार दिया जाउछि मो कॉलेज मो स्कूल ओके मो स्कूल जहाँ पारिबो मोर लगे दब ओके मो माने माने अछि तमे देखिबो मो परिवार अछि मो जीवन अछि मो स्कूल अछि मो कॉलेज अछि मो बस अछि मो घर अछि ओके सब जहाँ तुम जदि न आसिला आखि बुझी गोटे मो कुड़िया आखि बुझी कि जहाँ माने भाबिबो जदि न आसिला मो मो करिकि दि चारटा लिखि दो बाजी ही जीव किछि ना किछि ओडिसा रे थिबो ओके आउ हाँ मो पोखरी अछि मो ना छत्ता ना मो मो छात योजना अछि ओके छात छात योजना अछि ना मो छात न ओडा खाली छात ओके हाँ सेटा कहि परिबो यूनिवर्सिटी जे हमरो ये खोला होछि त एजुकेशन गला वर्तमान गोटे गोटे सेक्टर कहबा हेल्थ गला एजुकेशन गला वर्तमान हमरो तमे एग्रीकल्चर हेले कहि परिबो कालिया बढ़िया अछन हमरो कालिया बढ़िया ओके आउ जहा जहा तमरो माने स्कीम तमे कहि पाइलो हॉर्टिकल्चर मिशन खाली हेडिंग लिखि चलबो हॉर्टिकल्चर मिशन जैकफ्रूट मिशन हला मिलेट मिशन हला सेटा गला वुमेन एम्पावरमेंट पई कोन कराइ छि मिशन शक्ति ओके एसएचजी ग्रुप मिशन शक्ति हला और तमे कोन कहि परिबो 50% हमर लोकल रे आउ मो स्कूटी हमर दिया जाय छि ओके ओके मिशन शक्ति काफे ओके ओके आउ कोन गला वर्तमान हमें कोन कहले वुमेन गला एजुकेशन गला हेल्थ गला एग्रीकल्चर गला ओके हाँ अच्छे इंदिरा आवास योजना हमें कहवा ओके इंदिरा आवास योजना हमें कहले बिजु पक्का घर तुम वुमेन मान ना वर्तमान इंफ्रास्ट्रक्चर को आस इंफ्रास्ट्रक्चर हमें ऑलरेडी कही देले दी तीनटा तुम जो हाइलाइटेड खाली कहबो जमीक इंफ्रास्ट्रक्चर हमें कहले बिजु एक्सप्रेस कले कहले मुख्यमंत्री वायु सेवा योजना है
और आमर कौन हो ना एवं जो विजु सेतु योजना है तो यही सब गुड़ाक तुम्हें आईदर मोर थी ना विजु थी जहाँ गोटे लगे जदि ना विजु मुख्यमंत्री सड़क योजना विजु सेतु विजु एक्सप्रेस तो युवा तुम्हें लिखिपर ओके मान जो किसी तुम जाणी न तुम भावि भाई कि गोटे लिखिद ओके आग दि तीन टाइम लिखे मो मो जो थीपर मो मो जो न पढ़ला मो मो लिखिद ओके आउ कौन रहा गला इंफ्रास्ट्रक्चर गला एजुकेशन हेल्थ आउ वुमेन एम्पावरमेंट क्या कहले ओके आउ कौन कौन रहा ट्रांसपोर्ट क्या कहले इंफ्रास्ट्रक्चर आउ ट्रांसपोर्ट कहले नेशनल मैन्युफैक्चरिंग जोन है स्पेशल इकोनॉमिक जोन है ये कहले ओडिशा हब है चिप है ओ हब ओ चिप ओके हाँ यूथ मान कौन स्किल आउ यूथ मान स्किल नुआ ओडिशा तुम लिख ए वर्ल्ड स्किल सेंटर आम मंचेश्वर रे ओके आउ कौन हाँ मो ओडिशा जुब ओडिशा आउ गोटे आम ओडिशा नवीन ओडिशा जो थे ग्राम पंचायत गुडाक डेवलपमेंट करा ग्राम पंचायत रिजर्वेशन 50 लाख गोटे ग्राम पंचायत को दि जाऊँगी ओके तापरे वाटर और सैनिटेशन आम कही पारा ड्रिंक फ्रॉम वाप जो ड्रिंक फ्रॉम टैप इंडिया रे नंबर वन हो ड्रिंक फ्रॉम टैप स्टेट रे आम कही पारा ओके सर सर आईवाईडीपी प्रोग्राम चल प्रोग्राम ओके मधुबाबू पेंशन योजना फॉर सोशल एम्पावरमेंट आशीर्वाद फॉर ऑर्फन रहिला अभड़ा तमे कहिबो मंदिर रे ये करिया पे अभड़ा स्कीम रहिला वसुधा स्कीम रहिला हमर ये जो ड्रिंकिंग हां अटलास माने तांको पई आदिवासी मानको पई हमर कोन करा जाई छी ना रिलीफ रिलीफ करा जाई छी ओके सर डिजेबल मन को पई कोन सर अच्छा एग्जामिनर भी कहिबो मो पेपर मो मार्क मो इच्छा ओके ठीक अछि हां आम बैंक आम हॉस्पिटल भी ओके मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सेवा योजना गोटे अच्छी जो थे कि हमरा नुआ इंफ्रास्ट्रक्चर खोला जाउछि ओके ठीक अछि तो एटा तमे लेखि परिबो एंड कोठु लेखिबो तुमको मुलरेडी एटा दे देछि हाइलाइट पॉइंट ए वर्ष रो जोडा से माने भी हाइलाइट करके रखछन जे तांकर हाइलाइटेड पॉइंट कोन ओके तमरो जदि मुक्ता योजना अर्बन अर्बन डेवलपमेंट पाई मुक्ता योजना अर्बन जागा मिशन तमे लिखि परिबो जागा जो जागा मिशन मुक्ता योजना ओके एउडा तमे लिखि परिबो हाँ तमरा नुआ इनिशिएटिव रे कौन कौन आमर हेछि तमरो जो जोड़ा का आमो हॉस्पिटल 750 कोटी टका खर्च हेछि चीफ मिनिस्टर अवार्ड फॉर एजुकेशन ओके मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना रे स्कॉलरशिप दिया हुछि मुख्यमंत्री जनजाति जीविका मिशन रे ट्राइबल एरिया रे डेवलपमेंट पई दिया हुछि मुख्यमंत्री डिजास्टर रेजिलिएंट सालाइन एम्बार्कमेंट प्रोजेक्ट जो थरे कि आमर जो जो लैंड उडा के रहिला आमर सी एरिया को प्रोटेक्टेड करा जीवो ओके लक्ष्मी हमें कहले अफोर्डेबल ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम प्रति ब्लॉक जो लक्ष्मी बस कहे हमें ओके आम बस स्टैंड स्कीम मुख्यमंत्री केन्दुलीफ वेलफेयर फंड जोटा कि बोनस टू केन्दुलीफ ब्लॉकर आम रहा मिशन फ्लोरिकल्चर आउ मशरूम रहा कैफे मिशन रहा ओके तुम चीफ मिनिस्टर एनर्जी कंजर्वेशन प्रोग्राम रहा चीफ मिनिस्टर पावर डेवलपमेंट ग्रीन एनर्जी विभाग एवाक्युएसन करिडोर आसला मुख्यमंत्री मत्स्यजीवी जो जोड़ा आम कले मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना जो थी न्यूट्रिशन बढ़ा जावा कथा कहे ओ चिप कथा कहगला नुआ ओडिशा नूतन उन्नत अभिलाष तो टू ट्रेन 1 लाख यूथ इन फ्यूचर टेक्नोलोजी लाइक आम क्लाउड कंप्यूटिंग एटा भेरी भेरी इंपोर्टेंट पॉइंट छाड़ दे लिख नुआ ओडिशा तुम आंसर जो रहा वेरी वेरी समस्त डिफरेन्ट रके नुआ ओडिशा नूतन उन्नत अभिलाष टू ट्रेन 1 लाख यूथ इन फ्यूचर टेक्नोलॉजी लाइक क्लाउड कंप्यूटिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑगमेंटेड रियलिटी वर्चुअल रियलिटी डाटा साइंस 3D प्रिंटिंग
ओके आमे दीपा कथा कहिले ओके डिस्ट्रिक्ट इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी जोडा कि हमर कोन ना डिस्ट्रिक्ट रे हमर इन्वेस्टमेंट लेके आसीबो मिशन शक्ति स्कूटर योजना रहला टू प्रोवाइड इंटरेस्ट सबमिशन ऑन द बैंक लोन रहला तापरे वन सुरक्षा समिति एडा हमर रहला आ सेक्टर वाइज हमें जो जो कहिले हमें लिखिबो ए क्वेश्चन जदी पढिला इवन इफ जदी एसे पढिला ओडिसा उपरे आम ओडिसा नुवा ओडिसा जदी पढिला कि एम्पावर ओडिसा जदी पढिला ए वर्षर बजेट जे ओडिसा को ओटे आमे कहुचे 2036 रे ओडिसा 100 इयर्स ऑफ योर फॉर्मेशन हमर कंप्लीट करिया को जाउची हमर 1936 रे हमर स्टेट फॉर्मेशन हला 2036 को 100 वर्ष हमर कंप्लीट होउची तेनु 100 वर्षर जो ओडिसा त कौन कौन आमर आम नुआ ओडिसा को कोहलिया देखा चाहू ता उपर थरा एसे पढ़ला ओडिया एसे पढ़ू और इंग्लीश रे सपोज एसे गोटे पढ़ला कंपलसरी रे तेणु तुम पाखे जिते को ओडिसा स्कीम अच्छी डिफरेंट सेक्टर वाइज भलसे मन रख सब कुछ नहीं गोटे एसे तुम लिखिप किंबा आमर 2047 आम कहे एक भारत श्रेष्ठ भारत ओडिसा जो इंडिया को आम कौन ना गोटे डेवलप नेशन हिसाब से देखुचे तो इंडिया एट 47 2047 ने 100 इयर्स से कंप्लीट करूचे तो डेवलप नेशन आम कहे एक भारत श्रेष्ठ भारत ता उपर धर तुम कंपलसरी गोटे एसे पड़ा तो जिते सेक्टर वाइज गवर्नमेंट कौन कौन इनिशिएटिव कौन कौन गुड इनिशिएटिव नहींचे टू मानने आज गोटे डेवलप स्टेटस अमृत काल बोली कहे 2023 रु 2047 पर्यंत टाइम टाक अमृत काल बोली कहे तो कौन कौन इनिशिएटिव रही तो कहे ओके सो एनवायरमेंट कथा भी पढ़िया पढ़े नेक्स्ट क्लास पुणी कल हम तो ये जो इकोनोमी ओडिशा रे इकोनोमी पार्ट टा माने तमे सुनी दियो एटलीस्ट कौन कौन अच्छी तो एथरु मेजर जिनस तमे पाइजबो ओके डिस्कशन और डिबेट रु पाइजबो ओके ठीक अछि थैंक यू एवरीवन एंड हमरा नेक्स्ट सेशन चलिबो फिलिम प्लान भाई ओके थैंक यू एवरीवन हेलो